गुड इवनिंग ऑल ऑफ यू। गुड इवनिंग सर। शैल वी स्टार्ट? Okay, all of you can see the screen. Yes, sir. All right. So, आज हम लोग एक काम करते हैं. We will start with one topic. And this is related to thermodynamics, but यहाँ पे वो basically let me just title it. Sir, coordinate system खत्म हो गया. हाँ, coordinate system हमने कर लिया है. That's it. सही करना है उसमें. अच्छा, वन अदर थिंग इज फॉर ऑल ऑफ यू इज दैट कि जो डेविड मोरिन है एंड क्लेपनर ऑल्सो, बट प्राइमरली डेविड मोरिन, उसमें से यू गाइज शुड सॉल्व प्रॉब्लम्स व्हेनेवर यू कैन फाइंड द टाइम. तो कौन से टॉपिक्स के लिए मैं बोल रहा हूँ? बेसिकली स्टफ दैट यू आर ऑलरेडी डन विद इन द जेई वाला थिंग, है ना. तो जैसे शुरू का पार्ट है मोशन, देन एनर्जी, देन मोमेंटम, देन एंगुलर मोमेंटम. सो आई थिंक द फर्स्ट फ्यू चैप्टर्स आर बेसिकली ऑल सॉर्टेड. उसमें कुछ ऐसा है नहीं जो हमें और करने की जरूरत है. सो इफ यू whenever you set aside some time to solve problems for a olympiad or also, aur wo wale problems karne se actually JEE ke liye bhi help hoga. I mean, that is the part which has relevance to the JEE thing also. Some of them are moderate problems. To usne star kiya hua hai, I guess you must have seen already ki usme two star, one star problem, two star problem, three star problem. So what you can do is you can go over all those 3-4 chapters which are in the beginning, and in the first pass you can solve all the 2-star problems. And then you can go over again and do all the 3-star problems and so on and so forth, right? Sir, and, level kya hai aapka? To 2-star problem jo rehte hain wo relatively easy rehte hain. Quite a few of them are also done in our classes, normal classes, right? Hum log padh rahe hote hain JEE mein. So 2 and 3-star problems are not that difficult. They are reasonably straightforward. JEE level ka hota hai. 4-star problems are definitely harder problems. And some of them require conceptualization, which you don't do for JEE. There is no new information required. There is no new knowledge or formulas or any new mathematics required for it. But they are definitely different in terms of how you apply those ideas. They are more sophisticated in that sense. Some of them are actually quite hard. And so, tum unko selectively kar sakte ho, 4-star problems ko. But 2 and 3 star problems, you guys can easily do. So they will give you good practice in just general problem solving for both JEE and Olympiad. So that's something you should do on the side. And if you have any doubts in those things, we can discuss them. Or you can share on the group. Collectively, we discuss kar sakte hain koi problem particularly interesting hai which you are not able to solve from David Morin. You can put that up on the group. And सारे हम लोग बैठ के उसको डिस्कस कर सकते हैं व्हेनेवर वी कैन फाइंड द टाइम ऑन द ग्रुप इटसेल्फ, या किसी लेक्चर में भी डिस्कस कर सकते हैं. ठीक है, तो दैट वेज वो वाला हमारा पार्ट कवर हो जाएगा, क्योंकि उसमें कुछ और एडिशनल इन्फॉर्मेशन नहीं है पढ़ने के लिए. यहाँ पे उसको कवर करने की कोई जरूरत नहीं, तो वो तुम लोग कर लेना. ठीक है, अब व्हाट वी आर गोइंग टू बिगिन नाउ इज बेसिकली अ सेट ऑफ टॉपिक्स which I'm putting together into one kind of a, let's say, a module. And I'm going to call it statistical mechanics because most of it is from that domain. Okay. Basically, what happens is that
जो हम लोग थर्मोडायनेमिक्स पढ़ते हैं, सो लेट मी मेक अ क्लियर डिस्टिंक्शन हियर. देयर इज अ पार्ट ऑफ थर्मोडायनेमिक्स विच इज मैक्रो थर्मोडायनेमिक्स, और इन अ वे दी यू कुड से दी मैक्रो पार्ट इज कॉल्ड थर्मोडायनेमिक्स. And the micro part is called statistical mechanics. So what I'm going to tell you here is basically the idea that, from a historical standpoint also, what happened was that the classical thermodynamics or the macro thermodynamics, which is the thermodynamics that deals with macro properties like pressure and volume and temperature and total energy and those kind of things, which are measurable at the macro scale, matlab in the lab, like you can actually set up some experiment and measure the pressure of the gas via some macro experiment. Kitna weight wo support kar raha hai, that's a macro measurement, and you can get an estimate on the pressure. Similarly, temperature is also measurable by a macro device called the thermometer. And then people, what they did was, once they were able to measure these things, they realized that there is some relationship between these things, right? So they tried to relate all of these things. And the relationships are called equations of state. And so you know one of them, the famous ideal gas equation. But that all of that came via a macro understanding or a macro analysis. The ideal gas equation here, that basically developed over a period of time via a lot of sort of hit and trial and measurements. Somebody realized that pressure is proportional to volume if temperature is constant. Somebody else realized volume is proportional to temperature when pressure is constant, and so on and so forth. So in bits and pieces, by macro measurements and macro reasoning, they put together that particular equation of state. And there are other equations of state also. This is an equation of state that applies to an idealized form of matter, but there are other equations of states also. They are all macro equations of state. Basically, they reference macro variables of the system. Okay. So the other aspect of the story is the micro aspect of the story, where, so what happened was ki somebody at some point of time said that basically the gas, which was thus far considered like a mysterious thing with no shape, size and volume, is just a bunch of particles, right? So Daniel Bernoulli karke, the guy, the Bernoulli's equation wala person, he published a paper, I think in 1600 something, saying that we should really look at a gas as just a collection of particles moving around. So what this idealization does is that it converts the field from being a kind of a, let me say in a sense of, maybe not such a nice, not in a very complimentary way, but from a kind of a chemistry field to a physics field. From a kind of a, we'll measure things in the lab and then put them together, to a very Newtonian idea. Ki simply point masses hain ya simply particles hain aur wo move around kar rahe hain aur unke dynamics ki equations humko pata hai, to agar hum wo sari equations likh denge, then we could also arrive at the same ideas from a more microscopic level. Theek hai? To ye jo approach hai, isko hum log statistical mechanics kehte hain, and the words are very descriptive because it's a mechanics. So really the way to look at this is not from that thermodynamics point of view, where things like temperature or hotness or coldness, those kind of vague subjective things are there. Wo wala picture hata ke, a bahut hi precise or mathematical picture hai, jahan pe ye simply ek type ka mechanics hai. The issue with this mechanics is that instead of tracking one particle or two particle or three particles, you are basically going to now try to describe a very large number, a humongous number of particles at once. And so since that is not possible for the fact that obviously you can't write that those many equations, and even if you could, you couldn't possibly solve them correctly. And even if you could solve them correctly, it would be too late, because by the time you were done solving all of those individual F equals to MAs, the story would have changed. The particles would not be where they were. And this is obviously, even if you had a supercomputer and you could put it to something like this, it would be a waste of time and resources. Because what these people realize, and so there are three main people in this story, historically speaking. There is Maxwell,
Maxwell is also instrumental in the study of electricity and magnetism, so he has a lot of significant contributions there. The other guy is Boltzmann, Ludwig Boltzmann, and the third guy is Gibbs. Josiah Willard Gibbs, J.W. Gibbs. And they were all alive roughly at the same time. Maxwell was the oldest of these three. And then Boltzmann was a student, not directly Maxwell's student, but he was younger than him. And Gibbs was a little while later. He was contemporary with Boltzmann. But of course, these two people were in Europe. Maxwell was in the UK, Scotland. Boltzmann was in Austria, and Gibbs was in America. So these three people are basically the founding members of this whole field of statistical mechanics. So ye jo iska title hai statistical mechanics, ye descriptive hai because it's a mechanics, but it's a statistical mechanics because since you can't really solve so many equations, and what you are going to have to do is to sacrifice on all of that detail at the expense of some information. You want something out of it, but you can't get all of it out of it because it's just impossible. So that's why the statistical is there. You can only calculate some statistical or average or probabilistic quantities in this mechanics. Agar tum ek particle ka motion track kar rahe ho, ek projectile maine feka in the absence of air drag, then that's a very deterministic mechanics because it's just one thing and you can literally track it at every moment of time because it's just one thing. And so you have information on its position, velocity, acceleration, whatever, everything. Even two particles more or less in the center of mass frame, you could pretty much do something. But even with the center of mass approach, you do realize, तो उसको एक तरीके से ऑन अ स्पेक्ट्रम तुम ट्रीट कर सकते हो जहां पे एक पार्टिकल का स्टोरी तो कंप्लीटली डिटरमिनिस्टिक है इन द सेंस ऑफ वंस यू राइट दैट एफ इक्वल्स टू एम ए दैट्स अ वेरी डिटरमिनिस्टिक सॉल्यूशन बिकॉज ए विल गेट यू वी एज अ फंक्शन ऑफ टाइम एंड विच विल गेट यू आर एज अ फंक्शन ऑफ टाइम एंड दैट्स इट एंड ऑफ स्टोरी यू नो वेर इट इज एट ऑल टाइम्स राइट विद अ टू पार्टिकल सिस्टम ऑलरेडी देयर इज ट्रबल. And so one kind of a statistical approach that is developed for a two particle system is the center of mass. You're saying, I'm not going to track both of them, but I will track a mathematical point, which is somewhere between the two, which is not really a physical object. So it's like an averaging of the two particles. And I will track that. I will lose some information because I'm only going to focus on one thing. The information being usually that where both of them are at any given moment in time. But I will at least be able to say something instead of being able to say nothing, right? So you can kind of already see that transition to a trade-off. The detail of information is being sacrificed in favor of having some statistical description, a kind of an average description, right? And so naturally this goes on with three particles, it's even harder and so on. And so what we are discussing right now is in the limit of infinitely many particles. It's in the same sort of line where you eventually go to so many more particles that it's just too many things to track. Okay. Obviously, the idea that there is a center of mass of a two particle system generalizes to n particles also. You could very well talk about the center of mass of a gas. But by then, since there are so many particles, it is too less information again, you know? So it's like a constant negotiation between how much we are able to describe. With two particles, you're tracking one center of mass. With three particles, you're tracking one center of mass, but you're sacrificing more information because there are three things to track now. So with a gas, with something like n particles or n tending to infinity particles, just tracking one center of mass is kind of too is not very ambitious. So this approach is basically to bridge that gap. It tries to do a micro description in a statistical manner and tries to bridge the gap between the macro and the micro descriptions. So we are not going to describe everything, but we will describe something and enough things that we can ultimately relate it to the macro observable variable so that we can at least verify by experiment ki jo humne calculate kiye quantities wo reality se match karte hain. राइट सो ये इसका बॉटम लाइन है मैं एक ब्रीफ ओवरव्यू दे रहा हूँ ये पूरे डोमेन का ठीक है फाइन एनी क्वेश्चंस ऑलराइट तो अब जो है सबसे पहले व्हाट आई एम गोइंग टू डू इज आई एम गोइंग टू सर हाँ सर मतलब मीडियम अमाउंट ऑफ पार्टिकल्स है इनफाइनाइट पार्टिकल्स भी नहीं है और दो भी नहीं है सब क्या यूज करेंगे
मतलब कि सम एन नंबर ऑफ पार्टिकल्स हैं वेयर एन इज अ फाइनाइट सम हां सम फाइनाइट नंबर ऑफ पार्टिकल्स. तो वो वही बात है कि मतलब अब देखो कि एक पार्टिकल का स्टोरी ठीक है फेयर एनफ, दो पार्टिकल का स्टोरी कुछ कुछ करके कर लिया, और एन एन टेंडिंग टू लार्ज नंबर का स्टोरी ये स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स से आता है. मतलब परफेक्ट स्टोरी तो ये तभी बनता है जब एन टेंडिंग टू अ लार्ज नंबर हो जाता है. तो बीच में कहीं कोई स्पेशल सिनेरियो नहीं है विच यू वुड वांट टू डिस्क्राइब. आई मीन इट्स मोर लाइक कि कुछ खास कर नहीं सकते उधर, तो बोलेंगे कि भाई ऐसा ही सिस्टम उठाओ जिसमें इतने पार्टिकल्स हों कि मेरे स्केल पे वो प्रैक्टिकली इनफाइनाइट. तो फिर हम दुनिया में देखेंगे, नजर डालेंगे और बोलेंगे ऐसे कौन कौन से सिस्टम्स हैं विच आर वर्थ डिस्क्राइबिंग विच हैव सम यूटिलिटी टू मी एंड वेयर द नंबर ऑफ पार्टिकल्स इज सो लार्ज दैट आई कैन प्रैक्टिकली ट्रीट देम एज एन इनफाइनाइटली लार्ज नंबर ऑफ पार्टिकल्स. सो देन वी विल से ओके दीज आर द सिस्टम्स ऑन विच दिस मैकेनिक्स विल अप्लाई. There will of course be a system of particles where it's not a large enough number that this approach will fit there properly, and it will not be a small enough number of particles that you can actually track each of them individually. But obviously, like, can you even think of such examples which are a bunch of particles, let's say 10 or 50, and which is an interesting enough system worth describing, right? तो अल्टीमेटली फिलोसॉफिकल आइडिया ये है कि हम गैस या मैटर की तरफ जा रहे हैं. व्हेन आई एम टॉकिंग अबाउट, व्हेन आई टॉक ऑफ वन पार्टिकल आई कुड से ओके इट्स अ बॉल बीइंग थ्रोन इन द एयर. व्हेन आई एम टॉकिंग ऑफ टू पार्टिकल्स आई कुड से इट्स द अर्थ ग्रेविटेटिंग अराउंड द सन. व्हेन आई टॉक ऑफ अ लार्ज नंबर ऑफ पार्टिकल्स आई कुड से ओके सिंस इट्स सो लार्ज अ नंबर ऑफ पार्टिकल्स दैट्स प्रीटी मच द गैस इन द रूम. सो एटलीस्ट आई कैन फाइंड सम इंटरेस्टिंग एनफ सिस्टम विच हैज सम रिलेशन टू माय एक्चुअल लाइफ. And I can apply this logic on that system. A system of maybe 2,000 particles is kind of neither here nor there. Maybe you could say, okay, I would like to describe the asteroid belt. And it's just like 1,500 pieces of matter there. But usually over there, it's either not related so closely to our personal life or daily life. Or you would have other approaches if you were that interested, if you were somebody who's like doing some kind of modeling of asteroids. One second. तो वही मैं कह रहा हूँ उतना रेलेवेंट नहीं होगा. ठीक है, तो एनीवे मूविंग ऑन, व्हाट वी विल फर्स्ट डू, व्हाट आई विल फर्स्ट डू इज लेट मी फर्स्ट ऑफ ऑल टेक फ्रॉम दिस पॉइंट ऑफ व्यू, फ्रॉम अ स्टैटिस्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू अराइव एट द कॉन्सेप्ट ऑफ टेम्परेचर. मतलब मैं क्या कर रहा हूँ, एक तरीके से देखो जो तुम लोग काइनेटिक थियरी पढ़ के बोल के पढ़ते हो जेई के लिए भी, वो यही है, इसी का एक एस्पेक्ट है. वहाँ पे हम काफी लिमिटेड चीज पढ़ते हैं, बट इट इज एसेंशियली काइनेटिक थ्योरी दैट वी आर डिस्कसिंग. काइनेटिक थ्योरी इज अ काइंड ऑफ अ लिमिटेड ओल्ड आइडिया. स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स इज अ जनरलाइज्ड आइडिया. इट्स इवन जनरलाइजेबल टू क्वांटम मैकेनिक्स बिकॉज इन वन सेंस क्लासिकल मैकेनिक्स एंड क्वांटम मैकेनिक्स हैव द सेम इशू. You can track one particle easily because there is some dynamical equation to track it. In classical mechanics, it's F equals to ma, or more formally, what is called the Hamiltonian. ये हम नहीं पढ़ेंगे वैसे, लेकिन एक formalism होता है Newton's law को दूसरे तरीके से लिखने का. और quantum mechanics में जो है वो wave equation, Schrodinger wave equation है. तो वेव इक्वेशन जो है वो एफ इक्वल्स टू एम ए का काउंटर पार्ट है क्वांटम सिस्टम्स के लिए. लाइक इट्स द मशीनरी इन विच इफ यू पुट द करंट स्टेट ऑफ द पार्टिकल देन यू गेट द फ्यूचर स्टेट ऑफ द पार्टिकल. सो जस्ट लाइक एफ इक्वल्स टू एम ए इज वेर यू पुट वेर इज इट राइट नाउ, वॉट फोर्सेज आर एक्टिंग ऑन इट, इफ यू नो ऑल दैट यू कैन प्रेडिक्ट द फ्यूचर एट ऑल लेटर टाइम्स. द वेव इक्वेशन इज द क्वांटम काउंटर पार्ट इन न्यूटन सेकेंड लॉ. इट डजंट गिव यू द पार्टिकल्स लोकेशन बिकॉज दोज थिंग्स आर नॉट वेल डिफाइंड इन क्वांटम मैकेनिक्स, बट इट गिव्स यू समथिंग एल्स अबाउट द पार्टिकल. Whatever can be described in quantum mechanics is the future of the particle. So in that sense, classical and quantum mechanics are both identical, but they both suffer from the same problem. If you are to track one particle classically, you would write its F equals to ma. If you were to track one particle quantum mechanically, you would write its wave equation.
But if you wanted to track too many particles, both classical and quantum mechanics would suffer from the same problem. Just too much math to do. So this statistical mechanics, the approaches developed in this domain of statistical mechanics apply equally well to classical and quantum mechanics. I mean, the only thing that needs to be changed is when you are going to write at any point the dynamical equation for something, if it so happens that you have to write the dynamical equation for something, then you will write F equals to ma for a classical particle and wave equation for the quantum mechanical particle. But the overall approaches, like averaging, the probabilities and everything that are developed in this domain of statistical mechanics apply equally well to classical and quantum systems. So it's a, in a sense, in terms of where it is located in the hierarchy, it is straddling both quantum and classical mechanics. It is more like an approach rather than a theory. Right? Okay. Yes, sir. So now, तो मैं ये कह रहा था कि बेसिकली हम इस पॉइंट ऑफ व्यू से डेवलप कर सकते हैं कुछ कुछ आइडियाज विच विल गेट अस टू दीज प्रॉपर्टीज प्रेशर वॉल्यूम टेम्परेचर एनर्जी एनर्जी इज ऑफकोर्स द इजिएस्ट ऑफ देम टू अंडरस्टैंड इन अ सेंस बिकॉज सिंपली लाइक देर इज अ पार्टिकल विच हैज सम एनर्जी एंड वॉट इज द टोटल एनर्जी ऑफ द सिस्टम द सिंपल एग्रीगेट ऑफ ऑल ऑफ इट राइट सो इट्स द इजिएस्ट अमंगस्ट ऑल ऑफ दीज टू अंडरस्टैंड लाइक वेन यू आर गोइंग फ्रॉम वन पार्टिकल टू एन पार्टिकल्स द एनर्जी इज सिंपली एन एग्रीगेशन बट प्रेशर एंड वॉल्यूम इज ऑफकोर्स आई मीन देर इज नथिंग टू से अबाउट वॉल्यूम वॉल्यूम इज वॉल्यूम Pressure and temperature have some interpretation. These are both properties that kind of change how you interpret them when you go from the micro to the macro picture. A pressure ka story tum logo already pata hai. At the micro scale, it is the change in momentum of a single particle when it collides with the wall of the container. This is something you study in kinetic theory. Ki pressure ka interpretation, jisko macro level pe pressure bol rahe, which can lift a weight. Micro level pe, it's just a integration over all particles colliding with a unit area on the wall. They come at various speeds, they come at various angles. And if you could aggregate over the speeds and the angles, the net momentum hit on the patch, that would be the pressure on the patch. We will look at it later also from that point of view. Jab hum aage isko develop kar lenge, to wo bhi dekhenge. Udhar hum log, usually jab hum JEE ke liye kinetic theory padh rahe hote hain, to hum ye bol dete hain ki haan, pressure ye cheez hai. लेकिन उसको डिराइव मे भी हो सकता है करते भी हैं कभी कभी इफ यू सी वो एक डेरिवेशन होता है जिसमें एक बॉक्स में एक पार्टिकल इधर से उधर जाता है तो वो एक टाइप का सिंप्लीफाइड डेरिवेशन होता है वेयर इट गोज एंड हिट्स वन वॉल एंड देन इट टेक्स सम टाइम टू गो एंड कम बैक एंड हिट द वॉल अगेन एंड सो यू फाइंड आउट कि कितना टाइम लगा उसको एंड देयरफॉर कितने हिट्स पर सेकेंड एंड सो ऑन राइट सो दैट्स वन अप्रोच टू डूइंग दैट फाइंडिंग प्रेशर राइट बट व्हाट आई एम गोइंग टू टेल यू राइट नाउ अबाउट इज दिस टेम्परेचर थिंग ठीक है अब काइनेटिक थ्योरी में तुम टेम्परेचर का भी एक इंटरप्रिटेशन देखते हो विच हैज टू डू विद द एवरेज काइनेटिक एनर्जी सो द मेन डेरिवेशन दैट वी डू इन केटीजी ओवर देयर इज दैट टेम्परेचर इज बेसिकली रिलेटेड टू द एवरेज काइनेटिक एनर्जी ऑफ द पार्टिकल्स राइट दैट्स वन इंटरप्रिटेशन ऑफ टेम्परेचर देयर इज अनदर इंटरप्रिटेशन ऑफ टेम्परेचर दैट कम्स फ्रॉम स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स विच इज अ स्टैटिस्टिकल इंटरप्रिटेशन ऑफ टेम्परेचर So which I think is quite interesting to understand. It gives you real insight into the main idea of temperature. And then it will continue from that point onwards to the Boltzmann factor and then to the Maxwell-Boltzmann distribution. Okay? So this is our overall approach in this whole topic. So first, I'll explain temperature ko explain kar deta hun quickly. Usse pehle, mujhe tumhe ek cheez batana padega. So let me do that on the next page. And this is also a useful concept in itself to understand. There is the idea, and maybe tum logo ko pata hoga, probably ho sakta hai, of macro versus micro states. Do you guys know what this is? No, sir. Okay. तो अभी जो है गैस वैस भूल जाओ स्टेट ऑफ मैटर भूल जाओ टेक सम एक्सट्रीमली सिंप्लीफाइड सिस्टम लेट्स से आई हैव अ बॉक्स एंड इन द बॉक्स आई हैव 10 कॉइंस एंड द 10 कॉइंस आर ऑन द बॉटम ऑफ द बॉक्स एंड मैंने क्या किया कि उनको रख दिया एंड एवरी कॉइन कैन हैव इधर हेड अप और टेल अप राइट सो देर आर टू स्टेट्स इन अ सेंस इन विच ईच कॉइन कैन बी इट्स अ सिंपल सिस्टम बिकॉज ईच पार्टिकल ऑफ द सिस्टम विच इज अ कॉइन
has only two possible states, a head state or a tail state, depending on which is showing, right? This is trying to mimic a realistic system where, for example, if I was trying to model a real gas or an ideal gas, the coin is representing a particle of the gas, and the two states of the coin, head or tail, is a simplified, or you could say a 2-bit version of the possible states the gas particle could be in, which is basically many, infinitely many. Like every kind of speed that it could have is a possible state in which that particle could be formed, right? So over there, it's a large number of possible states, or in fact, in a sense, an infinitely large set of possible states, because speed is a real number. So you could say it could be not moving, which is zero, or it could be moving at any speed up till a certain limit. So that's like an infinite possible states that a particle could be, a single particle, right? And that's only assuming that it's a point mass and it can translate. If it's a more extended particle and can rotate, then there is a multiplicity of states it could be in. Like, ki wo ek maan lo diatomic particle hai, to uska idhar jana 5 meter per second se ek state hai. Lekin aisa dikhte hue udhar jana 5 meter per second se is a different, totally different looking configuration and possibly a totally different state, right? So obviously it becomes very complex then. So there must be some, we have to kind of approach a generalized method of doing this, a smooth calculus based method. But I'm starting from a very simple system, which is a 2-bit system. In a sense, a coin can only be in two states, either heads or tails, right? So I have said, iske bottom pe, container ke bottom pe wo coins rakh diye. And then I'm going to take the container, I'm going to shake it, right? Maine isko violently shake kar diya, bina kisi uske, kisi sense ke, bina kisi particular predetermined plan ke, just totally randomly and well enough that I'm sure that the coins have all more or less flipped randomly multiple times. Theek hai? To be very sure about the fact. To maan lo ye pehle sab coins isme aise karke rakhe hue the. Right? 10 coins. अब जब ये कॉइन्स हो गया, शेकिंग हो गई इसकी पूरी अच्छे से, तो इसको हमने वापस रख दिया और फिर मैंने डब्बा खोला और मैंने देखा कि कॉइन्स कौन से स्टेट में है, लाइक कौन सा उनका हेड और टेल ऊपर दिख रहा है. सो इफ आई डिस्क्राइब द सिचुएशन एज इफ माई ऑब्जर्वेशन, देर आर टू वेज ऑफ डिस्क्राइबिंग द स्टेट ऑफ द सिस्टम, राइट? I could describe the state in this manner. I could say head, head, tail, tail, head, and so on. That's one way of describing. Or I could describe the state in which I find the system as 6 heads and 4 tails. ठीक है? So these are two ways that you could say कि अभी क्या हो रहा है, अभी क्या, अभी पूरा system being the whole box with the 10 coins, कौन से state में है collectively. हर एक coin का अपना अपना state तो ठीक है, head और tail में से कुछ कुछ है, but if I'm calling the whole thing a system, then the state in which the system is found after doing this experiment with it, in a sense, there are two ways to describe it. And I suppose ki tum logo ko lag hi raha hoga ki ek, I mean, there is a natural bias that we also have towards this second approach. Ki bhai koi bolega ki acha kya dikh raha hai andar, to tum quickly ginti karke bata doge ha 6 to head hai aur 4 tail hai, because you would not really have so much of a particular affinity for a particular coin. Ki bhai ab teesre number pe rakha hua coin in particular mein tumhe koi khas interest nahi hai, kyunki sare coins aapas mein indistinguishable hai. तो अ नेचुरल थिंग टू से वुड बी, हाँ भाई मैं 5 के 5 5 आधे आधे ऊपर है आधे नीचे है, वैसा करके तुम बोल दो, राइट? तो ये एक समराइज्ड डिस्क्रिप्शन है, एक एग्रीगेटेड डिस्क्रिप्शन है, जबकि ये एक डिटेल्ड डिस्क्रिप्शन है ऊपर वाला, राइट? सो व्हेन वी डिस्क्राइब थिंग्स इन दिस मैनर, दिस इज कॉल्ड अ माइक्रोस्कोपिक डिस्क्रिप्शन, बिकॉज इट कैनॉट गेट एनी मोर डिटेल्ड देन दैट. यू आर लिटरली टेलिंग मी the state of each component of the system. There is no further sub-description beyond this level. So this is called a micro-description. Theek hai? And in fact, because it's a micro-description, we call it a micro-state. And this description is a macro-description because you are not telling me which,
how each coin looks like, but you're just giving me some aggregated information. So this is called a macro state. ठीक है? Yes, sir. Now the interesting thing is this. The interesting thing is that corresponding to any macro state, there can be and usually are multiple micro states. For example, corresponding to this particular macro state of 6 heads and 4 tails, there are so many micro states. Like I just need 6 of them to be heads and 4 of them to be tail, but that's, I can arrange them in any which manner. The first is a head, the second is a head, like the first 6 are heads and the later 6 are tails, or alternatively head, tail, head, tail, head, tail, and then headed, headed, or something else. While those are all individually separate micro states, like the first 6 coins showing head and the later 4 coins showing tail is a different micro state than some other combination of 6 heads and 6 tails. So therefore, for each macro state, you can have multiple micro states. You understand? Yes, sir. And you can see ki iska number bahut large hoga, obviously. The more the number of particles in the system, abhi ye 10 coin hai. तो 10 कॉइन में अगर मेरे को 5 head और 5 tail वाला माइक्रो स्टेट को डिस्क्राइब करना है, तो तुम समझ सकते हो कि उसके कोरिस्पोंडिंग कितने माइक्रो स्टेट आ जाएंगे. यू कैन सी कि अगर मान लो फॉर एग्जांपल इफ आई टॉक ऑफ द 5 head plus 5 tail माइक्रो स्टेट, तो इसके कोरिस्पोंडिंग कितने माइक्रो स्टेट बनेंगे. इट्स अ परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन प्रॉब्लम, राइट? 10 × 5 × 10 × 5. यू नीड टू पिक 5 coins out of 10, right, to call heads, and the remainder will be tail, right? Yes, sir. So this is already a fairly large number. Ab imagine karo ki 100 coin hote, to obviously 100 × 50 is a humongously large number. 1000 coin hote, mole coin hote, to naturally this, how many total micro states are in some particular macro state can become exceedingly large as the system scales in size. ठीक है? तो ये जो quantity होती है, which is how many micro states for a given macro state. This quantity is called the multiplicity. It is also called something else which I am forgetting right now. मुझे इसका नाम याद नहीं आ रहा. इसको एक और term से भी डिनोट करते हैं, बट बाय मल्टीप्लिसिटी आई मीन टू से हाउ मेनी माइक्रो स्टेट्स फॉर दिस पर्टिकुलर मैक्रो स्टेट, एंड इसका सिंबल होता है अपर केस ओमेगा. तो बेसिकली ओमेगा इज लाइक अ फंक्शन, एंड व्हेन यू पुट इन इट द मैक्रो स्टेट, इट विल आउटपुट द नंबर ऑफ माइक्रो स्टेट्स इन इट. सो फॉर एग्जाम्पल, फॉर दिस पर्टिकुलर एग्जाम्पल, इफ इन द मल्टीप्लिसिटी फंक्शन यू पुट द, ये छोड़ो कि फंक्शन का नेचर क्या है और उसमें इनपुट जा कैसे रहा है, बट मैं यहाँ पे इनफॉर्मली लिख रहा हूँ कि अगर मैं उसमें इनपुट कर दूँ 5 head plus 5 tail वाला मैक्रो स्टेट, तो इसके सामने जो नंबर लिखा आएगा, जो इसका आउटपुट है, वो 10c5 होगा. ये बताता है. समझ गए तुम लोग? सर वो स्टैटिस्टिकल वेट भी बोलते हैं इसको. क्या बोल रहे हो सर? मतलब गूगल पे देखा तो उसका दूसरा नाम स्टैटिस्टिकल वेट लिखा रहा था. स्टैटिस्टिकल वेट भी कहते हैं, हाँ, आई थिंक. मल्टीप्लिसिटी भी कहते हैं. देर आर अदर टर्म्स ऑल्सो. आई मीन इट डिपेंड्स ऑन द, क्योंकि ऑब्वियसली ये स्टेटिस्टिकल मैकेनिक्स एज अ फील्ड, इसके बहुत सारे ऑफशूट्स हैं. तो जब इसका एम्फेसिस किसी और डोमेन में होता है तो कुछ और कह रहे होते हैं इस टर्म को, किसी और डोमेन में होता है तो कुछ और कह रहे होते हैं. सो वील जस्ट स्टिक विद मल्टीप्लिसिटी. इट्स नॉट वेरी इंपॉर्टेंट वॉट द नेम इज. वॉट इज इंपॉर्टेंट इज दैट देर इज एन, देर इज दिस थिंग, द सिंबल इज इंपॉर्टेंट. इट इज ओमेगा, एंड इट टेक्स एज इनपुट योर मैक्रो स्टेट, एंड इट आउटपुट्स द नंबर ऑफ माइक्रो स्टेट्स दैट आर कंटेन्ड विद इन द सेम मैक्रो स्टेट. तो ये कॉन्सेप्चुअली तो क्लियर है ना कि क्या बताते हो मेरा? यस यस राइट. ओके, सो नाउ हियर इज द थिंग, एंड दिस इज एसेंशियली इन अ सेंस द हार्ट ऑफ द सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स. व्हाट हैपेंस इज दैट इफ यू कंसिडर दिस सिस्टम ओनली, ये जो बॉक्स रखा हुआ है और इसमें 10 कॉइन रखे हुए हैं, तो तुम खुद ही सोच सकते हो. देखो, अगर मैं इसमें बोलूंगा कि
मान लो मैं वो वाली मैक्रो स्टेट पकड़ूं जिसमें सारे हेड्स हैं, ये भी एक मैक्रो स्टेट है, हेड हेड हेड, राइट। तो ये जो मैक्रो स्टेट है जिसमें 10 के 10 हेड हैं, इसमें कितनी माइक्रो स्टेट्स हैं? One. इसमें एक ही माइक्रो स्टेट है, बिकॉज ऑल द कॉइन्स मस्ट शो हेड एंड देयर इज नो अदर वे इन विच यू कैन यू कुड हैव ऑल द कॉइन्स शोइंग हेड। सिमिलरली ऑल द कॉइन्स शोइंग टेल, दैट मैक्रो स्टेट ऑल्सो हैज अ मल्टीप्लिसिटी ऑफ वन, इट हैज ओनली वन माइक्रो स्टेट corresponding to that macro state. But I guess you could see the pattern that as you now do go to, let's say, 9 heads and one tail, you have to choose 9 things out of 10 or one thing out of 10, and that's more than this, right? So already the number increases, and the maximum of this will be where? 10 sequence. The maximum is 5 heads plus 5 tails. 5 tails, and that macro state has the largest number of micro states corresponding to it. ठीक है, तो अब क्या होता है कि even though we are not explaining any behavior here, right? We are not really saying why the coins flip in a way that they show head or tail. मतलब कि कोई dynamics हम explain नहीं कर रहे हैं, हमने अब पूरा कोई भी assumption नहीं लिया है कॉइन के बिहेवियर के बारे में, ना हमने बोला है कि वो न्यूटोनियन मैकेनिक्स फॉलो कर रहा है, ना हमने बोला है वो क्वांटम मैकेनिक्स फॉलो कर रहा है, ना हमने बोला है वो कोई तीसरा मैकेनिक्स फॉलो कर रहा है। आई डोंट इवन नीड टू क्लेम एनीथिंग और एक्सप्लेन और डिस्क्राइब हाउ द कॉइन फ्लिप्स एंड वाई इज समथिंग और द अदर मोर लाइकली टू कम फॉर अ पर्टिकुलर कॉइन। विदाउट इवन गेटिंग इन टू इट, आई सी वन फिनोमिनन, देर इज एन ऑब्जर्वेशन टू बी मेड एट अ स्टेटिस्टिकल लेवल। द ऑब्जर्वेशन इज, if you are going to describe the outcome of this experiment, the experiment being shaking the box violently, is experiment ka outcome agar tum purely macroscopic level pe describe karne wale ho, yani ki hum isko shake karke rakhenge aur phir dabba kholenge aur phir hum batayenge ki bhai kitne head kitne tail hai, agar hum microstate level pe describe nahi karne wale, to ye hoga ye ki ab microstate level pe agar tum dekhoge to sare head aana ya sare tail aana या इनफैक्ट कोई भी रैंडम कॉम्बिनेशन ऑफ हेड टेल्स ऑफ एनी नंबर आना, हेड टेल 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 हेड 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 टेल, डू यू सी दैट दीज आर ऑल इक्वली लाइकली? यस सर, ऑल द माइक्रो स्टेट्स आर इक्वली लाइकली, बिकॉज इफ यू ट्राई टू क्रिएट द प्रोबेबिलिटी देन दैट इज सिंपली हाफ टू द पावर 10, मेक सेंस? The probability that you get a head on the first coin is 1/2. Then the probability that you get a head on the second coin is independent of what you get on the first coin. They are independent events. So you multiply another half and you keep multiplying. So whether you get all heads or all tails or some random combination of head and tails, they are all equally likely. All the microstates are equally likely. No microstate is any more special than any other microstate. For all microstates of all macrostates, right? हाँ, मतलब द होल सेट ऑफ माइक्रो स्टेट्स। अभी तो मैक्रो लेवल पे मत जाओ, क्योंकि मैक्रो लेवल पे फिर उनकी क्लस्टरिंग हो जाएगी इनटू दीज ऑल माइक्रो स्टेट्स बिलोंग टू दिस मैक्रो स्टेट, वो जाने दो। बट इफ यू आर जस्ट लुकिंग एट द माइक्रो स्टेट्स विदाउट गोइंग टू द मैक्रो लेवल, देन ऑल द इंडिविजुअल माइक्रो स्टेट्स आर इक्वली लाइकली। देर आर फॉर दिस सिस्टम अ टोटल ऑफ 2 to the power 10 माइक्रो स्टेट्स, ईच ऑफ देम हैविंग द प्रोबेबिलिटी ऑफ 1/2 to the power 10। मेक सेंस? यस सर। सर, the fact that we have defined microstate means that we have distinguished every particle of the system, right? हाँ, correct. तो अगर एक generally कोई भी अगर alike particle system लेंगे तो उसमें microstate फिर एक ही होगा ना? हाँ, तो ये हो सकता है possible. ये इसमें एक बहुत valid point है कि microstates को describe कर पाने के लिए मैं at least ये तो मान रहा हूँ कि the third coin is has an identity of being the third coin, because only then can I say teesre wale par tail aaya hai. Agar maan lo 9 head aa gaye aur ek tail aa gaya, to wo ek tail 10va coin pe aaya hai ki pehla coin pe aaya hai ki teesra coin pe aaya hai, ye tino tabhi teen alag alag microstate hain jab main 10va coin aur teesra coin aur pehle coin ko aapas mein individually distinguish kar sakta hu, like dabba kholne ke baad.
ये अलग बात है, इसको जाने दो, ऑब्वियसली एक्सपेरिमेंट इस तरीके का है ये कि जब एक बार हिला देंगे तो वो कॉइन्स आपस में टोटली इंडिस्टिंग्विशेबल हो जाएंगे, तीसरा कौन है और दसवां कौन है का कोई मीनिंग नहीं है, और इसीलिए इनफैक्ट मे बी द चॉइस ऑफ द एक्सपेरिमेंट इज नॉट सो ग्रेट बिकॉज देर इज लिटरली नो वे टू एक्चुअली रिपोर्ट ऑन द माइक्रोस्टेट्स. वंस यू शेक द बॉक्स वायलेंटली एंड ऑल द कॉइन्स फॉल हियर एंड देयर, ऑल दैट यू कैन डू इज रिपोर्ट ऑन हाउ मेनी हेड्स एंड हाउ मेनी टेल्स आर देयर. यू कांट रियली से कि ये अगर अभी तुमने शेक किया और पांच हेड पांच टेल दिखे, फिर तुमने फिर से शेक किया और फिर पांच हेड और पांच टेल दिखे, अब ये तो पता नहीं कि भाई पहले जो हेड दिख रहा था अब वो टेल हो गया है नहीं हो गया है, क्योंकि तुमने उनको लेबल तो किया हुआ नहीं. लेकिन फिलहाल मेरा एनालॉजी के काम करने के लिए एटलीस्ट ऐसे मान लो कि देयर इज अ वे टू डिस्टिंग्विश, देयर इज अ वे इन विच वी हैव लेबल्ड द कॉइन्स. ये एक काफी डीपली फिलोसॉफिकल क्वेश्चन है, लेकिन इसमें फिलहाल जाते हुए बिना जाए हुए मैं बस ये कह रहा हूँ कि हम मान लेते हैं कि बिफोर वी परफॉर्म द एक्सपेरिमेंट देयर इज अ लेबलिंग ऑन द कॉइन्स, आई हैव पुट सम मार्क्स ऑन देम, बट द वे द मार्क्स आर पुट do not affect their probabilities of showing head and tail, which again you cannot really rule out, because agar main marker se ek pe 1 aur ek pe 2 likh dunga to jis pe 2 likha hai us pe probably zyada amount of ink aa jayega, and that will definitely have a role to play in its probability of showing head and tail, right? So I mean we are kind of stretching here because obviously there is in a sense seemingly no way out of this. बट नेवरदलेस अभी इसमें ज्यादा डिटेल में जाते जाए बिना मैं ये कह रहा हूँ कि किसी तरीके से मैंने उनको 1, 2, 3, 4 कर दिया है, लेकिन वो करने से उनके इंडिविजुअली हेड और टेल होने का बायस चेंज नहीं हुआ. नन ऑफ द कॉइन्स नाउ हैव एनी मोर और लेस ऑफ अ बायस टूवर्ड्स बीइंग हेड और टेल्स, समहाउ दिस हैज बीन अकम्प्लिश्ड, राइट? तो आई एम एबल टू रिपोर्ट ऑन द माइक्रोस्टेट कि भाई थर्ड कॉइन हेड दिखा रहा है, सेवंथ कॉइन टेल दिखा रहा है, एंड आई कैन डिस्टिंग्विश इट व्हेन द सेवंथ कॉइन शोज हेड्स वर्सेस व्हेन द थर्ड कॉइन शोज हेड्स. ठीक है, फाइन, ऑल ऑफ यू अंडरस्टैंड दिस? Yes, sir. All right. So now, the interesting observation, the main observation to be made here is this. इसमें पहले कुछ assumptions हैं, मैं quickly बोल देता हूँ, लिखने की ज़रूरत नहीं है, just as a quick this thing. There are some assumptions here, other than the one that I just made. The first assumption is, which we already made, all the microstates are equally likely. The second assumption is, the system is going to somehow cycle through all possible microstates. Like when you shake the box, there is some internal mechanism of the system which is able to take the system dynamic, internal dynamics to hai system ka, jo usko sare microstates ke through cycle kara sakta hai. Matlab aisa nahi hona chahiye ki while theoretically microstates bahut sare definable hain lekin wo achievable nahi hai in practice, kuch aisa internal dynamics hai system ka ki a large subset of all the possible microstates are not even accessible, the system cannot go in those states. Theek hai, to ye hum maan ke chal rahe hain ki bhai koi kisi tarah ka koi internal dynamical obstruction nahi hai from achieving some or the other microstate, all of them are possible to reach, they are all accessible. ये बोल रहे हो कि एक्सेसिबल है, या ये बोल रहे हो कि शेक करने पर वो नेसेसरीली हर स्टेट को अचीव करेगा एक बार? नहीं नहीं, वो मैं नहीं कह रहा हूँ. मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि एक बार शेक करने में वो सारे देखो इन प्रिंसिपल मैं वही कह रहा हूँ. वैसे टू बी वेरी फेयर, व्हाट यू आर सेइंग इज करेक्ट. इन आई एम नॉट सेइंग द बॉक्स, द कॉइंस इन द बॉक्स एक्चुअली साइकिल थ्रू ऑल ऑफ देम, बट द मॉडल दैट आई एम क्रिएटिंग इन माई माइंड इज दैट इट इज इन सम सेंस साइकिलिंग थ्रू ऑल पॉसिबल स्टेट्स एंड जस्ट रैंडमली लैंडिंग ऑन वन माइक्रो स्टेट लाइक अ डार्ट बींग थ्रोन. ठीक है, yes, right? So, वैसा मान के चल रहे हैं, और कोई भी सबसेट ऑफ माइक्रो स्टेट्स इनएक्सेसिबल नहीं है, ये भी हम मान के चल रहे हैं, और सिस्टम जो है सारे माइक्रो स्टेट्स में इक्वल टाइम स्पेंड करता है. ठीक है, बिकॉज दैट विल हैव अ रोल टू प्ले इन हाउ लाइकली वन और द अदर माइक्रोस्टेट इज व्हेन यू स्टॉप शेकिंग द बॉक्स. ठीक है, ये सब अजम्पशंस हैं, दे आर नॉट प्रूवेबल और इन अ सेंस जस्टिफाइड बाय एनी अदर रीजनिंग, दे आर जस्ट वी आर अज्यूमिंग. ठीक है, तो ये सब पूरी एक अलग थ्योरी होती है, उतना डिटेल थ्योरी में मैं नहीं जा रहा हूँ. ये मेन कॉर्नर स्टोन है जो अभी मैंने तीन चीजें बोली हैं, इनका डिस्कशन और इनका क्रिटिसिज्म और इनका इन अजम्पशंस का डिटेल्ड एनालिसिस, मैथमेटिकल एनालिसिस इज बेसिकली द कॉर्नर स्टोन ऑफ स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स. दैट्स रियली द मेन कंटेंट ऑफ इट. We are going to sidestep all of that and say कि ये true है. ठीक है, तो जो main outcome है इस कहानी का वो ये होने वाला है कि जब तुम randomly इस system को shake करोगे तो you will find that the system will be found, I mean it is obviously a fact that the system is more likely to be found
in that macro state, corresponding to which there is the largest number of micro states. Does this make sense to all of you? Yes, sir. Yes, sir. ठीक है, क्योंकि जब तुम शेक करोगे तो obviously given कि इसके corresponding जो है वो 10C5 which is 10 into 9 into 8 into 7 into 6 which is whatever large number. Let me write some number just to have some idea of it. Divide by 2 to the power 10 probability. हाँ, तो ये इतने सारे माइक्रो स्टेट्स जो हैं आते हैं इसी मैक्रो स्टेट के अंदर. तो अब ऑब्वियसली अगर सिस्टम सब माइक्रो स्टेट्स में से इक्वली लाइकली है और जाता रहता है तो जब उसको रोकते हैं तो ऑब्वियसली वो इस सेट में होगा किसी में ये बहुत लाइकली है और इस सेट में होगा ये काफी अनलाइकली. ठीक है सर, 10C5 252 होता. हाँ, होने दे, जो भी होने दे. मैंने ऐसे लिख दिया एक रैंडमली लार्ज नंबर. आई मीन क्योंकि इन द लिमिट ऑफ व्हाट आई एम सेइंग इज दैट. तो अब बेसिकली क्या होगा, जब तुम अगर तुम इसी एक्सपेरिमेंट का 10 वाले एक्सपेरिमेंट का प्लॉट बनाओगे बाद में, प्लॉट में बना रहा हूँ बिटवीन द मल्टीप्लिसिटी ऑफ लेट्स से हैविंग n heads versus n, you understand? Yes, sir. And I'm making this plot for a 10 particle system. Obviously, क्योंकि ये set अभी obviously discrete number of particles हैं, तो मेरे पास histogram बनेगा, continuous curve तो नहीं बनेगा. तो obviously n equal to 1 के लिए मेरे पास 1 बनेगा और n equals to 10 के लिए भी मेरे पास 1 बनेगा. फिर n equals to 2 के लिए मेरे पास 10C2 बनेगा, which is what? 90. 90? 45, I think. 45. Right? तो 2 के लिए बनेगा कुछ ऐसे और 9 के लिए भी वही बनेगा. समझ रहे हो तुम लोग? Yes, sir. 3 के लिए कुछ humongous number बनेगा. अब मान लो मैंने से बना लिया. तो तुम देखोगे कि peak जो है वो 5 पे आएगा इसका. इस type से एक chart बन जाएगा. राइट, नेचुरली एन अगर 1000 हुआ तो ये डब्बे जो है सब छोटे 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 होते जाएंगे, फाइन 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 होते जाएंगे. बट ऑल्सो वॉट यू विल फाइंड इज दैट फॉर एन इक्वल्स टू 10, वाइल द ग्राफ लुक्स मोर लाइक दिस, लाइक अगर मैं अब इसको स्मूथ कर्व मान के बना दू रफली स्पीकिंग, तो वाइल द ग्राफ लुक्स मोर लाइक दिस विद एन इंक्रीजिंग एन, द ग्राफ विल टेंड टू बिकम मोर लाइक दिस. यू अंडरस्टैंड? Yes, कि अगर तुम्हारे पास 1000 कॉइंस होते, लाख कॉइंस होते, तो लाख कॉइंस होने में ये हो जाता कि जो सबसे लाइकली मैक्रो स्टेट है वो इतना लाइकली हो जाता कि सेकंड मोस्ट लाइकली मैक्रो स्टेट भी उसके सामने ओवरवेलम हो जाता. जबकि जब नंबर छोटा है पार्टिकल्स का 10 ही है, तो सेकंड मोस्ट लाइकली मैक्रो स्टेट और द मोस्ट लाइकली मैक्रो स्टेट्स आर समवॉट सेपरेटेड फ्रॉम ईच अदर. सो व्हेन यू स्टॉप शेकिंग द बॉक्स, you might also end up finding it in this macro state. There is some reasonable probability of finding it here. There is some reasonable probability of finding it in this macro state also. And there is the largest probability, of course, but you can't say ki ye kabhi dikhega nahi, ye kabhi nahi dikhega. Agar tum enough number of times experiment karoge, to in proportion to what these numbers are, you would find this also occurring, and you might also find this occurring. But as the number of particles in the system goes to higher and higher values, the most likely macro state basically dwarfs every other macro state to the extent that in the limit of infinity of particles, it becomes literally the only possible outcome. And so once it becomes the only possible outcome, this observation, which is at the scale of n, 10 particles, is just a sort of a heuristic fact or a roughly correct fact or an approximately correct fact, almost becomes a law of nature. In the limit of n tends to infinity, it becomes literally a law of nature that you will see this. You will see nothing but this. Matlab ye iska literally deterministic outcome ho jayega. Obviously, again, with the caveat that it is not never truly deterministic, even with a mole of coins, there is some non-zero likelihood that if the box had been shaking once every minute, since the beginning of the universe, it is possible that we might have seen the least likely macro state once. Ki bhai ho gaya hota kabhi wo lucky strike ki sare ke sare ek mole coin jo hai heads up gir gaye.
But obviously, in with the larger and larger number of particles, this basically becomes so unlikely that it becomes practically impossible. Not truly impossible, but practically impossible. So, जैसा आपने second law में बोला था कि floor को heat कर दोगे, it is very unlikely कि वो block heat को absorb करके kinetic energy ले. Correct. करेक्ट. तो ये जो हम बोल रहे हैं ना, ये जो हम ऑब्जर्वेशन को ले जा रहे हैं उस लिमिट में, यही सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स है. अब ये अलग अलग तरीके से अलग अलग सिस्टम्स पे लगाया जाता है. तो अब वो बॉक्स वाला एग्जांपल में कि भाई सारे पार्टिकल्स टेबल के ठंडे हो जाएं, वो रैंडमली इधर उधर जाते हुए पार्टिकल्स अचानक से कलेक्टिवली डिसाइड करें कि भाई हम एकदम से चिल हो जाएंगे और वो सारी एनर्जी डब्बे को दे देंगे और डब्बा चल पड़ेगा, इज एसेंशियली कोरेस्पॉन्डिंग टू दिस मैक्रो स्टेट. नॉट इम्पॉसिबल, बट so improbable that so as to be practically impossible. So you are never going to see a box and a table cool down and the box start to move. But again, you can't say that. Obviously, if the universe had, if you had infinite time on your hands, it would occur in proportion to the number of microstates there are. It would also have occurred. You would have seen it happen. In this sense, the second law of thermodynamics is a kind of a statistical law. But वही बात है, it's somewhat of a poetic law in the sense that it is not a truly deterministic law, but for most large systems, it is as good as a true law of nature. ठीक है? तो ये जो मैं बता रहा हूँ तुम्हें, ये observation, ये काफी obvious observation है कि मतलब इसमें कोई हमें कोई explanation देने की जरूरत नहीं है, पीछे का mechanics explain करने की जरूरत नहीं है कि coins कैसे उछल रहे हैं, कोई dynamical information की जरूरत नहीं है. It is simply an observation about large numbers. That is it's a, that is literally what the second law of thermodynamics. It's basically just an observation about large numbers. ठीक है, fine. So I hope all of you understood this part. अब इसमें based on this, let me quickly tell you about temperature. ठीक है. I hope यहाँ तक किसी को कोई doubt नहीं है. No sir. ठीक है. So, let me call this the statistical interpretation of temperature. मेरे pen tab को कुछ हो गया है. क्या है ये? तो ये ऑब्जर्वेशन ध्यान में रखना कि एक सिस्टम, मैं एक स्टेटमेंट बोलता हूँ और इसी को मैं मैथमेटिक्स में लिखूंगा तो फिर हमें टेम्परेचर का मीनिंग मिलेगा. ऑब्जर्वेशन ये है जो अभी अभी हमने मेक किया है कि अ सिस्टम विल सीम टू मूव टूवर्ड्स द स्टेट, टूवर्ड्स दैट मैक्रो स्टेट विच हैज द लार्जेस्ट मल्टीप्लिसिटी, विच हैज द मोस्ट माइक्रो स्टेट्स कॉरेस्पॉन्डिंग टू इट. ठीक है, मैं कह रहा हूँ सीम टू मूव, है ना, ऐसा लगेगा हमको कि वो जा रहा है उस तरफ, क्योंकि जब भी हम करेंगे वही दिखेगा, तो इसलिए हम उसको एक लॉ ऑफ नेचर की तरह ट्रीट करेंगे. वो जा नहीं रहा है, इट्स अ ब्लाइंड सिस्टम, इट इज जस्ट एन आउटकम ऑफ लार्ज नंबर्स. लेकिन हमें क्योंकि एक डायरेक्शनैलिटी दिख रही है कि जब भी कहीं से भी स्टार्ट करते हैं उधर ही पहुंच जाता है, तो हम एक टाइप ऑफ डायरेक्शनैलिटी उसको असाइन कर रहे हैं कि ये उधर जाता है, उस स्टेट की तरफ जाता है. वो स्टेट एक टाइप का स्टेट है जिसकी तरफ ये हमेशा जाता है जब इसको कुछ भी करते हैं. ठीक है, और उस स्टेट से फिर ये, अगर उस स्टेट में ऑलरेडी है ये, तो फिर इसका उस स्टेट से निकलना नियरली इम्पॉसिबल है. अगेन, अगर मान लो ऑलरेडी 5 हेड और 5 टेल आ चुके हैं, अब तुम शेक करो, तो अगेन विद 10 कॉइन तो पॉसिबल है कि भाई ऐसे फ्लिप करें कि 6 हेड और 4 टेल हो जाएं, या ऐसे भी फ्लिप करें कि 10 के 10 हेड हो जाएं. लेकिन अगर मान लो एक मोल कॉइन है और वो ऑलरेडी आधा मोल हेड और आधा मोल टेल पे आ चुका है, मतलब तुमने शेक किया पहली बार तो वो आ गया, अब तुम बहुत बार भी शेक करते रहोगे तो हटेगा नहीं उधर से. अगेन विद द आइडिया दैट इट इज स्टैटिस्टिकली अनलाइकली टू मूव अवे, बिकॉज ऑल्दो कीपिंग इन माइंड द फैक्ट कि माइक्रो स्टेट वाइज वो हट रहा होगा उधर से, कौन सा कॉइन अभी हेड दिखा रहा है और कौन सा कॉइन अभी टेल दिखा रहा है वो बार बार चेंज हो रहा होगा. सो इट इज काइंड ऑफ साइक्लिंग थ्रू मेनी माइक्रो स्टेट्स. एवरी टाइम यू शेक इट इज प्रॉब्ली अ डिफरेंट माइक्रो स्टेट, बट इट इज अ माइक्रो स्टेट दैट कॉरेस्पॉन्ड्स टू दैट सेम माइक्रो स्टेट, हाफ ऑफ देम हेड्स, हाफ ऑफ देम टेल्स. एंड सो वेन यू रीच दैट माइक्रो स्टेट, यू आर फाइंडिंग इट इम्पॉसिबल टू मूव अवे फ्रॉम इट. देर इज नो गोइंग टू सम अदर स्टेट फ्रॉम दैट स्टेट. But no matter which other state you start from, you always end up in this state. In a sense, there is a directionality. Goes from this to that, but never goes from that to any other thing. Right?
यही यही डायरेक्शनैलिटी जो है हमारे मैक्रो लेवल पे ऑब्जर्वेशंस में आती है, जो फिर हम जिसको हम थर्मल थर्मोडायनेमिक्स में अलग अलग तरीके से क्वांटिफाई करते हैं कि हीट फ्लोज फ्रॉम अ हॉटर बॉडी टू अ कोल्डर बॉडी और वट एवर जो भी कार्नोट साइकिल, वो सब ऑब्जर्वेशंस इसी चीज के वेरियस वेरियस तरीके हैं कहने के। हर सेकेंड लॉ के जो वेरियस वेरियस वर्जन है, चाहे तुम क्लॉशियस स्टेटमेंट बोलो, चाहे तुम केल्विन स्टेटमेंट बोलो, चाहे तुम कार्नो स्टेटमेंट बोलो, चाहे तुम एंट्रोपी एक फैंसी वर्ड इन्वेंट करके कि एंट्रोपी हमेशा बढ़ती है, यही एंट्रोपी भी है। लेटर वी विल सी दिस इज व्हाट वी कॉल एंट्रोपी, वी विल डिफाइन इट मैथमेटिकली आल्सो। तो ऑल ऑफ दोज वेरियस वेरियस वेज ऑफ सेइंग थिंग्स आर बेसिकली एट द बॉटम रियली जस्ट दिस ऑब्जर्वेशन कि एक डायरेक्शनैलिटी है और उसका उसका दूसरा डायरेक्शन में जाना जो है वर्चुअली इम्पॉसिबल। ठीक है, तो अब मैं ये बोल देता हूं कि टेम्परेचर को हम कैसे डिफाइन कर रहे हैं। तो लेट मी से दैट आई हैव अ सिस्टम विच आई विल कॉल ए वन, ठीक है, सिस्टम वन, एंड आई हैव अ सिस्टम विच आई विल कॉल सिस्टम टू, राइट। अभी ये मैं जनरल बात बोल रहा हूं, तो ये सिस्टम कुछ भी हो सकता है। बेसिक आइडिया ये है कि इन सिस्टम्स की, दोनों सिस्टम की इंडिविजुअली कुछ सेट ऑफ माइक्रो और मैक्रो स्टेट्स, ठीक है। अब अगर मैं इन दोनों सिस्टम्स को कनेक्ट कर दूं आपस में किसी सेंस में, ठीक है, और बाकी दुनिया से डिस्कनेक्ट कर दूं, मतलब एज अ होल दिस इज एन आइसोलेटेड सिस्टम, बट दे कैन इंटरैक्ट विद ईच अदर। ये जो पिक्चर है हमारा, ये काफी फंडामेंटल पिक्चर होता है स्टेटिस्टिकल मैकेनिक्स का, क्योंकि वी विल लेटर फाइंड दैट एवरी सिचुएशन, एवरी अदर सिचुएशन दैट यू एनालाइज इन फिजिक्स can be interpreted as this situation in some or the other way. तो मैं बताता हूँ बाद में, but फिलहाल के लिए ये एक बहुत fundamental situation मानी जाती है statistical mechanics में। I think इसको भी कुछ कहते होते हैं, इसका कुछ नाम होता है, some, I think it's called the canonical ensemble or micro canonical, I think canonical ensemble ही कहते हैं, but anyway वो important नहीं है कि इसको कहते क्या है। मेन पॉइंट है कि ये एक सिचुएशन है जिसमें एक सिस्टम वन है, एक सिस्टम टू है, ये आपस में तो इंटरेक्ट कर सकते हैं। और मेन पॉइंट यहाँ पर ये भी है ध्यान में रखने का कि मैं भी कोई भी अजम्पशंस नहीं ले रहा हूँ। ये नहीं बात हो रही है कि ये मैकेनिकल सिस्टम्स हैं, कि किस टाइप के सिस्टम्स हैं, ये भी नहीं डिस्क्राइब किया जा रहा है कि ये इंटरेक्शन का मतलब क्या है, हम वो सब नहीं डिटेल कर रहे हैं। हम बहुत एब्स्ट्रैक्ट लेवल पे कुछ कंक्लूजन निकालना चाहते हैं। तो आई एम नॉट इवन टॉकिंग अबाउट द नेचर ऑफ दिस इंटरेक्शन, आर दे एक्सचेंजिंग, वॉट आर दे डूइंग टू ईच अदर, इन वॉट वे आर दे इंटरेक्टिंग इज ऑल्सो नॉट बींग डिफाइंड। वी आर सेइंग let us try to find some very abstract conclusion out of all of this. So the more abstract it is, the more generally it will apply to various situations, right? So ye ek system one hai, system two hai, theek hai. Ab kyunki ye duniya se disconnected hai, so let me talk in terms of energy. Kisi bhi time pe is system ki jo energy hai usko main represent karunga e1 se, aur is system ki energy ko represent karunga e2 se, with the idea that e1 plus e2 is a constant. Kyunki ye duniya se disconnected hai, तो ये जो सम है ये कांस्टेंट नंबर है, तो जो भी हो विद टाइम ये नंबर चेंज नहीं होगा e, ऑल्दो e1 e2 आपस में चेंज होने अलाउड है, इफ वन ऑफ देम लूजेस समथिंग द अदर गेन्स एन इक्वल अमाउंट ऑफ दैट थिंग। ठीक है, फाइन सर। e1 e2 है क्या, आप रिपीट करोगे? e1 e2 आर द let me actually put it a slightly different way, main bolta hu tumhe dekho, let me say that theek hai koi baat nahi, chalo usko jaane do, abhi simplify simple tarike se kar lete hain। I am kind of reaching ahead in a sense, kyunki main energy ka concept use kar raha hu, I was trying to do a very pure analysis without sort of using any of the terms that have not yet been defined in this new framework, right? So but let me cheat a little bit and say e1 is the energy of system 1 and e2 is the energy of system, theek hai? Yes sir. These are the instantaneous energies of these two. These will change as the systems interact, but their sum will be same, because ye jo green dabba inke around rakha hua hai ensure karega ki ye jo quantity energy hai
अभी मैं एनर्जी के बारे में भी कुछ खास स्पेसिफिक चीज नहीं बोल रहा हूँ. इज इट अ इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल एनर्जी, इज इट अ ग्रेविटेशन पोटेंशियल, इज इट काइनेटिक एनर्जी, व्हाटएवर इट इज एनर्जी. वन बोथ ऑफ देम हैव सम वेल डिफाइंड वैल्यू ऑफ इट एंड द सम ऑफ इट इज अ कांस्टेंट ई. ठीक है, तो व्हाट आई एम सेइंग इज दैट द systems are brought into this thing and they are left to each other. Then they interact with each other, and over a period of time, what will happen is that whatever are the measurable quantities, in this case, अभी फिलहाल मैं energy पे focus कर रहा हूँ, तो they will stop changing. तुम लोग समझ रहे हो? मान लो कि भाई E1 था 10 और E2 था 4 at t equal to 0. तुमने उनको साथ में रख दिया और seal कर दिया, दुनिया से isolate कर दिया. अब हम ऑब्जर्व कर रहे हैं थोड़ा ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम कि ये दोनों वैल्यूज चेंज होते हैं, कि भाई वो जो जिसके पास वो 10 वाला जो है, एक के पास 10 था इवन, तो वो 10 से अब 9.5 9.3 ऐसे हो रहा है. दूसरा वाला जो है ऑब्वियसली क्योंकि इवन प्लस ई टू कॉन्स्टेंट है, तो द अदर गाय इज गेनिंग, राइट. एट सम मोमेंट वी फाइंड दैट द वैल्यूज स्टॉप चेंजिंग. कीप इन माइंड द फैक्ट कि मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वैल्यूज दोनों इक्वल हो जाएंगे. दैट इज टू मच ऑफ एन अजम्पशन. आई एम नॉट ऑलरेडी कंक्लूडिंग थिंग्स. आई एम नॉट अज्यूमिंग कि ऐसा होगा कि फाइनल स्टेट ये है कि E1 E2 बराबर हो जाएंगे और बोथ इक्वल टू E/2 हो जाएंगे. आई एम नॉट सेइंग दैट. देयर इज नो कंपल्शन फॉर दैट टू हैपन. आई एम सेइंग अ मोर जनरल थिंग. आई एम सेइंग आई विल पुट देम टुगेदर. दे विल स्टार्ट आउट विद सम E1 एंड सम E2. वन ऑफ देम विल डिक्रीज, द अदर विल इंक्रीज ऑटोमेटिकली बिकॉज द सम हैज टू बी अ कॉन्स्टेंट. दे माइट नॉट चेंज ऑल्सो. इट कुड बी वेरी वेल द केस दैट व्हेन आई पुट देम देयर, E1 which is 10 and E2 which is 6 just stay put at 10 and 6. ठीक है, ये भी possibility exist करती है. Then I will already be in the final state and then I can move forwards. But अगर ऐसा है कि change होते हैं वो properties, तो मैं उनको थोड़ी देर change होते हुए देखूंगा और फिर वो change होना बंद हो जाएंगे. एक sense में इस पूरे combined system का equilibrium state आ जाएगा. समझ गए तुम लोग? Yes sir. ठीक है, तो at some point in time E1 and E2 stop changing. The key idea is they stop changing. I'm not saying they become equal, because that would be concluding too much. I don't know that. I'm not sure that they come to, I mean, the equilibrium state is such that E1 equals to E2. But they stop changing is itself the definition of equilibrium state. क्योंकि उसके बाद फिर कुछ नहीं हो रहा होगा, तो भाई कुछ तो अब हमें आगे बढ़ना ही पड़ेगा जीवन में, हमें कुछ लिखना पड़ेगा या कंक्लूड करना पड़ेगा, क्योंकि अब तो जो दिख रहा है वही दिख रहा है. इट इज इन अ सेंस सिमिलर टू जब तुम्हारे बॉक्स में 5 हेड और 5 टेल, या रादर उसमें तो चेंज होगा फिर भी, लेकिन अगर 1 मोल कॉइन के साथ कर रहे थे तो 1/2 मोल हेड और 1/2 मोल टेल जब एक बार आ गया, मान लो पहले ही शेक में आ गया, 2-3 शेक के बाद आ गया, फिर हटने से रहा उधर से, अब तुम कितनी भी देर तक उसको शेक करो वो वही दिखने वाला है तुम्हें हमेशा. तो यू से कि भाई इक्विलिब्रियम अचीव हो गया. इक्विलिब्रियम का मतलब है सिस्टम के जो भी ऑब्जर्वेबल प्रॉपर्टीज हैं, दे हैव स्टॉप चेंजिंग विद टाइम. ठीक है, सो हम एक इक्विलिब्रियम स्टेट में आ गए. मतलब मोस्ट प्रोबेबल मैक्रो स्टेट एंटर कर लिया है ना? करेक्ट, फॉर द कंबाइंड सिस्टम. यस, वो मैं अभी मैथ में लिखूंगा. जो भी तुमने बोला उसको मैं मैथमेटिकली लिखूंगा कि पूरा कॉम्बिनेशन सिस्टम का 1+2 सिस्टम जो है उसका जो सबसे लाइकली मैक्रो स्टेट है वो अचीव हो गया है. ठीक है, लेकिन आई थिंक इक्विलिब्रियम का मीनिंग तुम लोगों को क्लियर हो गया होगा. इक्विलिब्रियम का के बारे में कुछ और नहीं कहा जा रहा है, सिंपली इतना कहा जा रहा है कि बस एक बार जब चीजें चेंज होना बंद हो गया, जो भी ऑब्जर्वेबल्स हैं वो जब चेंज होना बंद हो गए, तो फिर आप बैठे रहो, देखते रहो, वो वही दिखता रहेगा, तो हम कहेंगे हाँ इक्विलिब्रियम अचीव हो गया. सर एक डाउट था, आप बोल कैसे सकते हो कि E1 और E2 जो है वो मतलब एक सिस्टम आप ऑब्जर्व कर रहे हो, 1 और 2 दोनों के बीच में ही है, वो कैसे बोल सकते हो? नहीं मैं समझा नहीं, तो क्या कह रहा है सर? मतलब एक बाहर में निकल नहीं सकते क्या, मतलब एनर्जी आइसोलेटेड सिस्टम का अजम्पशन? अच्छा, यू आर सेइंग हाउ एम आई श्योर दैट टोटल ई इज अ कांस्टेंट? हां नहीं, आई एम नॉट श्योर अबाउट इट. इट्स मोर लाइक कि if it was possible to ensure that, then what would happen? Okay sir. I mean, whether or not in reality it is truly possible to isolate something from the rest of the universe is a different issue. Probably not, right? But
बट आई एम सेइंग बिकॉज आई मीन मैथमेटिकली एनालाइज करना है तो कुछ तो करना ही पड़ेगा. तो एक अजम्पशन है वो कि अगर मैंने उनको ट्रूली आइसोलेट कर लिया दुनिया से तो फिर उसके बाद मैं क्या कर सकता हूँ. फिर that's an assumption and when it actually fails in the real world then I will have to see how much the real data or the real observations differ from my mathematical conclusions which is always there in any domain of physics. Yes, sir. Whenever you are analyzing something, anything you draw in front of you and say now we are analyzing this, even when you say a simple system like a projectile is thrown, you are obviously ignoring various effects that are occurring if you were to do that in reality. I mean, the earth is rotating, there is wind, all of those non-accountable for phenomena, unpredictable phenomena, too much data. So you would first analyze it in a sort of a void and then find some results and then go to the real world and say ki bhai theek hai, actually void nahi hai, to jo outcomes hain wo mere calculated values se thoda differ karte hain, bahut zyada differ karte hain, to iska matlab tumhara pehla choice of isolated system hi sahi nahi tha. You basically idealized too much, you over idealized, wo bhi ek possibility ho sakti hai. लेकिन अगर बहुत डिफर नहीं कर रहा है, इतना डिफर कर रहा है कि हम उसके साथ जी सकते हैं, कोई बहुत प्रॉब्लम नहीं हो जाएगी. अब तुम एयरक्राफ्ट डिजाइन कर रहे हो तो ऑब्वियसली एयरक्राफ्ट में बहुत मूविंग पार्ट्स हैं, बहुत सारी कैलकुलेशंस हैं, बहुत सारी कंप्यूटेशंस हैं, एंड अल्टीमेटली एट सम पॉइंट इट हैज टू मीट रियलिटी एंड इन अ वेरी यू कुड से हाई स्टेक्स वे. इफ एनीथिंग गोज रॉन्ग देन इट्स अ ह्यूज डिजास्टर. बट अल्टीमेटली वी सक्सेसफुली मेक एयरक्राफ्ट एंड वी सक्सेसफुली फ्लाई. सो क्लियरली दैट दिस अप्रोच where you are mathematically modeling reality and you are still failing to some extent, but you are ever approaching it closely so that the differences are not big enough to lead to complete failure, right? That's how we do it. So, ab filhal main aage badhta hu, main ye keh raha hu ki agar ab equilibrium state assume aa gayi hai, theek hai, to ab द पॉइंट इज कि अगर तुम बोलो कि इस समय किसी भी समय, जैसे इस समय अगर एनर्जीज इवन ई टू है, तो मैं ये कह सकता हूँ कि मेरा जो सिस्टम वन है उसकी मल्टीप्लिसिटी, उसका जो मल्टीप्लिसिटी फंक्शन है वो इवन के टर्म्स में लिखा जा सकता है, बिकॉज इवन इज काइंड ऑफ डिस्क्राइबिंग दी मैक्रो स्टेट्स, राइट? सो आई कुड से ओमेगा वन इज द मल्टीप्लिसिटी फंक्शन फॉर सिस्टम वन, एंड इफ आई पुट द एनर्जी इवन इन इट, it will tell me how many micro states correspond to that macro state. Matlab energy one jo hai, even, is a macro descriptor of the system, right? Yes, sir. It is like saying five heads and five tails. So, agar main iske multiplicity function mein isko dalunga, to ye mere ko bata dega, bhai, is itni energy hona kitne tarike se possible hai. जैसे इसको फिर वापस मैं रिलेट करता हूँ थोड़ा रियलिटी से, फिर वापस आ जाऊंगा मैथमेटिक्स पे. अगर एक पॉइंट पार्टिकल है, एक मोनोटॉमिक गैस टाइप का पार्टिकल है जो केवल ट्रांसलेट कर सकता है, इट कैन ओनली हैव काइनेटिक एनर्जी, एंड देन यू आस्क योरसेल्फ कि व्हाट इज द मल्टीप्लिसिटी फंक्शन फॉर हैविंग 5 joules ऑफ एनर्जी, देन व्हाट यू आर रियली आस्किंग इज इन हाउ मेनी डिफरेंट वेज कुड दिस पार्टिकल पोजेस 5 joules ऑफ एनर्जी. नहीं, इनफाइनाइटली मेनी वे एक्चुअली, इन दिस केस तो ऑब्वियसली इनफाइनाइटली मेनी वे. क्योंकि फॉर मेनी कॉम्बिनेशन ऑफ vx vy vz ऑल रिलेटेड टू ईच अदर बाय द फैक्ट दैट vx स्क्वायर प्लस vy स्क्वायर प्लस vz स्क्वायर इक्वल्स टू 25, बट विद वेरी डिफरेंट वैल्यूज ऑफ vx vy vz आई वुड स्टिल गेट द टोटल सेम एनर्जी. सो द माइक्रो स्टेट ऑफ हैविंग 5 जूल्स कोरिस्पोंड्स टू, अब देखो इसमें इनफाइनाइट इसलिए आ रहा है क्योंकि v जो है एक रियल वैल्यूड पैरामीटर है ना. तो देर आर इनफाइनाइटली मेनी वेज ऑफ हैविंग स्पीड ऑफ अ स्पीड विच प्रोड्यूसेस 5 joules ऑफ एनर्जी. विद इनफाइनाइटली मेनी कॉम्बिनेशन ऑफ vx vy vz यू कुड हैव 5 joules वर्थ ऑफ एनर्जी. सो वो मैं यहाँ पे कह रहा हूँ, मेरा ये सिचुएशन सिंपलर है. मैं कह रहा हूँ कि इवन अगर मैं बता दूं तो मुझे पता चल जाएगा, ये ओमेगा वन बता देगा कि कितने माइक्रोस्टेट्स हैं. सिमिलरली ओमेगा टू, ऑब्वियसली आई कांट अज्यूम दैट द अदर सिस्टम्स मल्टीप्लिसिटी फंक्शन इज आइडेंटिकल, क्योंकि ये सिस्टम हो सकता है डिफरेंट नंबर ऑफ पार्टिकल से बनता हो, डिफरेंट सेट और डिफरेंट स्टेट हर पार्टिकल के. मे बी दिस इज अ बाइनरी सिस्टम इन द सेंस दैट एवरी पार्टिकल इन दिस सिस्टम कैन ओनली पोजेस 2 पॉसिबल स्टेट्स, वाइल दिस इज अ
सिस्टम इन विच एवरी पार्टिकल कैन पोजेस थ्री और फोर पॉसिबल स्टेट्स, सो इसका मल्टीप्लिसिटी फंक्शन भी अलग होगा, लेकिन जो भी वो है वो उसमें जब इसका वैल्यू डालेंगे इसकी अपनी एनर्जी का, तो वो बता देगा कि भाई इसके कितने माइक्रोस्टेट्स हैं कोरिस्पोंडिंग टू दिस मच एनर्जी। यहां तक क्लियर है सबको? यस सर। यस सर। सो नाउ इफ आई वांट टू एनालाइज द टोटल सिस्टम द होल थिंग देन ऑब्वियसली सिंस दीज आर आई मीन ये भी एक यू कुड से एक टाइप का अजम्पशन ही है कि जो मेरा कंबाइंड सिस्टम है उसकी जो मैक्रोस्टेट कोई सी होगी उसको डिस्क्राइब करने के लिए मैं दोनों मल्टीप्लिसिटी फंक्शंस को मल्टीप्लाई कर सकता हूं। तो पता चलेगा कि इक्विलिब्रियम पर टोटल कितना माइक्रोस्टेट है ना। हाँ, तो अगर मैं बोलूं इस पूरे सिस्टम के मल्टीप्लिसिटी फंक्शन को ओमेगा, ओमेगा विदाउट द सबस्क्रिप्ट रिप्रेजेंट्स द मल्टीप्लिसिटी फंक्शन ऑफ द टोटल सिस्टम, ओमेगा टू इसका अपना मल्टीप्लिसिटी फंक्शन है और ये इसका अपना मल्टीप्लिसिटी फंक्शन। सो आई कुड से दैट द मल्टीप्लिसिटी फंक्शन व्हेन फेड इवन एनर्जी इज बेसिकली द मल्टीप्लिसिटी फंक्शन टाइम्स द मल्टीप्लिसिटी फंक्शन। डू यू गाइस फॉलो दिस? सर ई ना? नहीं, ई नहीं, इवन, और यू कुड डू ई टू ऑल्सो बिकॉज इवन एंड ई टू आर रिलेटेड वाया ई। देखो E डाल दोगे तो कुछ नहीं आएगा क्योंकि E इज नॉट रियली अ मैक्रो स्टेट। समझ रहे हो? अरे वापस एक्सप्लेन करो। देखो देखो जो पूरा कंबाइंड सिस्टम 1+2 है उसका हम ये कह रहे हैं कि हम बेसिकली क्या निकाल रहे हैं, हम ये निकाल रहे हैं कि जब उसमें ये कॉम्बिनेशन बनेगी कि ई में से ई1 जो है 1 के पास होगा और ई2 2 के पास होगा, तो वो जो टोटल मैक्रो स्टेट है सिस्टम की उसकी बात हो रही है। अगर मैं यहाँ ई लिख दूंगा तो सारी इंफॉर्मेशन लॉस्ट हो जाएगी ना, क्योंकि ई तो हमेशा ही होता है। सर तो वो रिलेशन कैसे लिखा आपने, ई वाला समझा पाते? ये पहले ये वाला फैक्ट समझ गए तुम लोग, ये जो मैंने अभी बोला यहाँ पर ई1 क्यों लिख रहा हूँ। तो सिमिलरली अगर मैं बोलूं कि अभी पूरा कंबाइंड सिस्टम उस मैक्रो स्टेट में है जिसमें वन सिस्टम वन के पास ई1 एनर्जी है और सिस्टम टू के पास ई2 एनर्जी है, तो वो जो पूरी मैक्रो स्टेट बनी है उसकी जो मल्टीप्लिसिटी है वो इससे मिल रही है। मैं यहाँ पे ई1 लिख रहा हूँ बट आई कुड वेरी वेल ऑल्सो राइट दिस इन टर्म्स ऑफ ई2 विच आर द वेरिएबल्स, आई कांट राइट इट इन टर्म्स ऑफ ई विच इज अ कॉन्स्टेंट बिकॉज वॉट वुड दैट डिस्क्राइब? यू गाइस फॉलो? सर जो ओमेगा वन ई1 है और ओमेगा 2 ए2 है, मतलब वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, मतलब टोटल मैक्रोस्टेट्स रिप्रेजेंट कर रहा है मैक्रोस्टेट्स? देखो ये ऐसे कर रहा है कि तुम एक कॉन्क्रीट एग्जांपल ले लो, मान लो कि ये दोनों सिस्टम वही दो बॉक्सेस हैं, ठीक है ना, तो अब लेकिन थोड़ा डिफर कर लेते हैं एक दूसरे से इनको। ऐसा मान लेते हैं कि जो पहला बॉक्स है उसमें 3 कॉइन है और जो दूसरा बॉक्स है सिस्टम 2 उसमें 2 कॉइन है, फाइन? यस सर। अब जब मान लो इनको कुछ इंटरैक्ट करने दिया और इंटरैक्शन का रिजल्ट होने, अब टोटल मेरे पास 5 कॉइन है, राइट? तो टोटल कांस्टेंट है, 5 कॉइन है। अब वो 5 में से 3 हेड आ रहे हैं, 2 टेल आ रहे हैं, या 4 हेड आ रहे हैं, 2 टेल आ रहे हैं, जो भी जैसे भी हो रहा है वो, तो उसमें कोई सी पर्टिकुलर पूरे सिस्टम की मैक्रोस्टेट कौन सी आ रखी है वो 5 के टर्म्स में थोड़ी बताएंगे, 5 तो इन टोटल कॉइन है ही। अब अगर मैं ये बोलना चाहता हूँ कि भाई इसके पास 2 टेल आए और 1 हेड आया और इसके पास दोनों हेड आए, तो वो पूरे सिस्टम के पॉइंट ऑफ व्यू से वो 4 हेड + 1 टेल वाला मैक्रोस्टेट हुआ, राइट? यस सर। बट आई एम डिस्क्राइबिंग इट इन टर्म्स ऑफ सेइंग कि इसके पास 2 टेल आए हैं, मतलब जो भी जैसे भी स्प्लिट कर रहा हूँ मैं, इसका भी बता सकता हूँ, इसका भी बता सकता हूँ। अभी समझ रहे हो तुम लोग?
इससे ये थोड़ा उतना सही फिट नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे क्या प्रॉब्लम है कि वो हेड और टेल के टर्म्स में आ रहा है, एनर्जी के टर्म्स में ही क्लियरर है। बेसिकली हम ये कह रहे हैं कि ये पर्टिकुलर स्प्लिटिंग ऑफ एनर्जी की प्रोबेबिलिटी क्या है। मैं प्रोबेबिलिटी के टर्म्स में बोलता हूँ आपसे क्योंकि मल्टीप्लिसिटी बोल बोल के मैं थक गया हूँ और वो उतना इंट्यूटिव भी नहीं लग रहा है। ये बात तो तुम लोग समझ रहे हो कि मल्टीप्लिसिटी और प्रोबेबिलिटी प्रोपोर्शनल है। Yes, sir. Yes, sir. है ना, जिस स्टेट की जिस मैक्रो स्टेट की मल्टीप्लिसिटी ज्यादा है वो ज्यादा प्रोबेबल स्टेट है उसी प्रोपोर्शन में। तो लेट मी नाउ फ्रॉम दिस पॉइंट ऑनवर्ड सिंपली से प्रोबेबिलिटी। सो दिस इज द प्रोबेबिलिटी दैट योर सिस्टम वन हैज इवन एनर्जी। ठीक है, दिस इज द प्रोबेबिलिटी दैट योर सिस्टम टू हैज E2 एनर्जी। आई विल नॉट राइट द प्रोबेबिलिटी दैट द टोटल सिस्टम हैज E एनर्जी बिकॉज दैट इज वन। Do you understand? Yes, sir. तो E लिखने का कोई मतलब नहीं है ना, तो मैं even लिख रहा हूं। Even से मेरा मतलब यह है कि पूरे सिस्टम में एनर्जी का even E2 स्प्लिट होने का क्या प्रोबेबिलिटी। even बोल दिया तो E2 ऑलरेडी पता चल गया ना। हाँ सर, ठीक। ये बात हो रही है, ये जो लेफ्ट साइड पे लिखा है ये लिखा है पूरे सिस्टम में टोटल एनर्जी E का even E2 स्प्लिट हुआ है अभी, उसकी प्रोबेबिलिटी ये लेफ्ट हैंड साइड पे लिखी है। अब मैं इवन के टर्म्स में लिखूं या E2 के टर्म्स में लिखूं एक ही बात है। तुम लोग समझ गए अभी? हाँ सर। है ना, अभी क्लियर है? और मल्टीप्लाई, हाँ बोलो सर। तो ओमेगा 1 इवन, ओमेगा 2 E2, तो टोटल नंबर ऑफ माइक्रोस्टेट्स एट इक्विलिब्रियम है ना। टोटल नंबर ऑफ माइक्रोस्टेट्स एट इक्विलिब्रियम, नहीं नहीं, ओमेगा 1 इवन है कि इसके कितनी माइक्रोस्टेट, ये सिस्टम की केवल अकेले की इवन एनर्जी अगर इसके पास हो तो वो इसके पास कितने तरीके से हो सकती है। मैं इसको ऐसे बोलता हूं, देखो मान लो, लेट मी टेक एन एग्जांपल विद नंबर्स। मान लो जो रिलेशन बिटवीन ओमेगा इवन एंड ओमेगा ईटू। हाँ, लेट मी से इट दिस वे। लेट्स से कि आई हैव अ टोटल ऑफ 10 यूनिट्स ऑफ एनर्जी, ठीक है, जो पूरे को मिल सकता है। 1+2 के पास 10 हो सकता है, 10 तो कांस्टेंट हो गया, अब ये E है तुम्हारा। मान लो कि जब मैंने इनको रखा था साथ में तो इवन, तो सिस्टम 1 के पास 8 था, 8 यूनिट्स थे इसके, और सिस्टम 2 के पास 2 यूनिट्स थे। रखा, थोड़ी देर वेट किया, चीजें चेंज होना बंद हो गया। अब फाइनल स्टेट में हमने देखा कि इसके पास 6 यूनिट्स हैं और इसके पास 4 यूनिट्स हैं, बराबर। अब तुम्हारा जो ये सिस्टम है, डिपेंडिंग ऑन इट्स कॉन्फ़िगरेशन कि इसमें कितने पार्टिकल्स हैं, हर पार्टिकल कितने स्टेट्स में हो सकता है, ये 6 एनर्जी रखने के उसके पास बहुत सारे तरीके होंगे ना, जो सब उसकी माइक्रो स्टेट्स हैं, विच कोरिस्पोंड टू हैविंग अ टोटल ऑफ 6। यस सर। सो कुछ नंबर ऑफ माइक्रो स्टेट्स हैं कि भाई 6 अगर इसके पास होते एनर्जी यूनिट्स तो वो कितने अलग अलग तरीके से हो सकते थे। समझ गए तुम लोग अभी? सर, वो नंबर ऑफ अलग अलग तरीके इज ओमेगा 1 6। हाँ एग्जैक्टली, तो वो हो गया कि भाई ओमेगा 1 6 बताता है कि कितने तरीके से ये सिस्टम, अभी केवल इसी को कंसिडर कर रहे हैं, सिस्टम 2 को भी नहीं कर रहे, टोटल को भी नहीं कर रहे। ये अगर एक वेल डिफाइंड सिस्टम है इन इटसेल्फ, तो अगर इसको कहीं से दुनिया से 6 यूनिट्स ऑफ एनर्जी मिल जाते तो ये उनको कितने तरीके से अपने पास रख सकता था। हाउ मेनी माइक्रो स्टेट्स कोरेस्पॉन्ड टू दिस सिस्टम हैविंग अ टोटल ऑफ 6। फाइन। सिमिलरली ओमेगा 2 4 tells you if the system 2 was considered in isolation, how many microstates would correspond to this system being able to keep 4 units of energy. Fine? Yes, sir. So when I say this and 6, right? By 6 is meant, chalo, agar tumhe 6 alag se likha hua achha nahi lag raha hai, to aise likh lo, theek hai? By this is meant पूरा combined system के कितने microstates हैं corresponding to a 6-4 splitting। समझा सर। हाँ सर समझा। बराबर है, 10 थोड़ी लिख सकते हैं यहाँ पर, वो तो 1 ही होता है। हाँ, क्योंकि 10 में मैं क्या काउंट करूंगा, 10 तो है ही अपने पास टोटल, then how will I cycle through all the possibilities? मैं पूरे टोटल सिस्टम के अलग अलग पॉसिबिलिटीज कंसिडर करना चाहता हूँ। कैसे पॉसिबिलिटीज? की 10 होते हुए 6-4 5-5 whatever, जैसे भी है ना, तो 10 लिखने का कोई मतलब थोड़ी बनेगा। तो अब मैं 10 लिख भी देंगे तो भी 10 0 0 10 के दो तो बन ही जाएंगे।
हाँ नहीं नहीं तो वो ठीक है, अब वो तो तुम्हारा फिर तुम कह रहे हो कि वो 10-0 जो है वो तो इसी का एक केस है 6-4 का। मैं तो डिस्टिंग्विश कर रहा था उसको फ्रॉम सेइंग कि हम हमें कोई तुम में से कुछ लोगों को लग रहा था ना कि वहां पे जब मैं सिग्मा जब मैं ओमेगा 1 के सामने E1 और ओमेगा 2 के सामने E2 लिख रहा हूँ तो somehow I think you guys were feeling कि ओमेगा के सामने E ही लिखना चाहिए। I was trying to say कि वो चीज करेक्ट नहीं होगी। 10-0 is fine because that fits in with 6-4 or 5-5. It is one possibility. क्योंकि ये भी एक possibility है कि सारे के सारे 10 यूनिट ऑफ एनर्जी जो है सिस्टम 1 के पास है और उसके पास कुछ नहीं है। That's amongst the possibilities I would like to consider. Do you guys follow now? Yes, sir. ठीक है ठीक है, तो मे बी यहाँ पे थोड़ा सा ये अननेसेसरी टाइम वेस्ट हो गया, बेकार में मैंने तुम लोगों को भी कंफ्यूज कर दिया। प्रोबेबली अ बेटर नोटेशन वुड बी आई एम इन्वेस्टिगेटिंग हाउ इन हाउ मेनी वेज कैन द कंबाइंड सिस्टम स्प्लिट दैट ई इनटू अ रेशियो ऑफ E1 एंड E2 वेयर E1 इज हेल्ड बाय सिस्टम 1 एंड E2 इज हेल्ड बाय सिस्टम 2। ये बात हो रही है अब, डज इट मेक सेंस दैट इट विल बी अ मल्टीप्लीकेशन ऑफ दोस इंडिविजुअल मल्टीप्लिसिटीज? यस सर, क्योंकि क्योंकि ऑब्वियसली सिंपल सी बात है भाई, ये छह अगर ये छह एनर्जी रख सकता है 5 तरीके से और ये 4 एनर्जी रख सकता है 4 तरीके से, तो पूरा सिस्टम 20 तरीके से कि मतलब इसके पास इस ये इस माइक्रोस्टेट में है और ये इस माइक्रोस्टेट में, दैट्स ऑल्सो अ वे ऑफ कीपिंग 6-4। ये इस माइक्रोस्टेट में है और वो इस माइक्रोस्टेट में, दैट्स ऑल्सो अ वे ऑफ कीपिंग 6-4। ये इस माइक्रोस्टेट में और वो इस माइक्रोस्टेट में, दैट्स ऑल्सो अ वे ऑफ कीपिंग 6-4। सो इन ऑल देर इज अ टोटल ऑफ omega 1 times omega 2 microstates corresponding to a 6-4 split for the total system. Now does it make sense to all of you? Yes, sir. है ना? ठीक है, fine, okay. Yes, sir. Yes, अब sir. अब हम इस expression पे, ये जो मैंने expression लिखा है यहाँ पे, E1 E2 is equals to omega 1 E1 times omega 2 E2. अब इस पे मैं मैथमेटिकली वो ऑब्जर्वेशन लगाऊंगा जो हमने पीछे मेक किया था, दैट द होल सिस्टम व्हेन लेफ्ट टू इटसेल्फ फॉर अ पीरियड ऑफ टाइम एंड इवेंचुअली देन लुक्ड एट आफ्टर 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 द पॉइंट व्हेन थिंग्स हैव स्टॉप चेंजिंग, लाइक हम बोलेंगे कि हाँ भाई फाइनल स्टेट आ गया, अब कुछ चेंज नहीं हो रहा है, अब देखते हैं क्या, तो वी आर लाइकली टू फाइंड इट इन दैट माइक्रो स्टेट फॉर आई एम टॉकिंग ऑफ द होल सिस्टम। We are likely to find it in that macro state corresponding to which there are the most micro states for the system. तुम समझ गए? Yes. यानी कि ये जो चीज है उसको मुझे maximize करना है. Getting it? Yes, sir. I have to maximize because the observation is that the whole system will be found to be in that मैक्रो स्टेट कॉरेस्पॉन्डिंग टू विच इट हैज द मोस्ट माइक्रो स्टेट्स। ये मैं सिस्टम लेवल पे बात कर रहा हूँ। ऑब्वियसली द फैक्ट ऑफ द मैटर इज कि दैट इज मेड अप ऑफ द प्रोडक्ट ऑफ द इंडिविजुअल माइक्रो स्टेट्स कॉरेस्पॉन्डिंग टू दोज इंडिविजुअल माइक्रो स्टेट्स, बट इफ आई एम टॉकिंग ऑफ द सिस्टम एज अ होल नाउ, आई एम सेइंग द सिस्टम हैज अचीव्ड इक्विलिब्रियम, थिंग्स आर नॉट चेंजिंग नाउ। इफ आई लुक इन टू इट, वॉट एम आई लाइकली टू फाइंड? आई एम लाइकली टू फाइंड द होल सिस्टम इन दैट मैक्रो स्टेट ऑफ इट सेल्फ ऑफ इट सेल्फ। जैसे 6-4 एक मैक्रो स्टेट है ना पूरे सिस्टम का, 6-4। So I'm likely to find the whole system in that macro state corresponding to which there is the most micro states at the system level, which means to say that since omega is a function, I should find its maximum. Does it make sense? Yes, sir. So therefore, what I'm doing is I'm going to do d by dE1 of the system multiplicity function. Do you understand? D by DE2 भी कर सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि E1 plus E2 is a constant. That makes sense? इनमें से किसी को भी एक variable X ले लिया तो दूसरा E minus X. Yes, sir. Yes, sir. तो किसी के भी terms में maximize कर सकते हैं। अगर मैं ऐसा करता हूं तो मेरे पास क्या बनेगा? मेरे पास बनेगा, अब मैं इनके अंदर के ब्रैकेट छोड़ देता हूँ क्योंकि बहुत लिखना पड़ेगा। मेरे पास बनेगा ये, ये प्लस ये, ये करेक्ट? यस, फाइन। लेकिन अब ठीक है, यहां पर ये तो ठीक है कि मैंने लिख दिया है कि ये है, और यहां पे ये भी ठीक है कि भाई ओमेगा 1 को मैं E1 के टर्म्स में डिफरेंशिएट कर रहा हूं,
लेकिन ओमेगा 2 को मैं इवन के टर्म्स में डिफरेंशिएट कर रहा हूँ, उसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ बेटर तरीके से कि डी ओमेगा 2 बाय डीई 2 टाइम्स डीई 2 बाय डीई 1 फाइन प्लस ई 2 को इवन के उसमें लिख सकते हैं। हाँ वही करने वाले हैं, डी ओमेगा 1 बाय डीई 1। अब क्योंकि ई 1 प्लस ई 2 कॉन्स्टेंट है तो डीई 2 बाय डीई 1 जो है सिंपली माइनस 1 है, करेक्ट? यस यस सर, सिंस ई 1 प्लस ई 2 इज अ कॉन्स्टेंट, इफ आई डिफरेंशिएट द होल थिंग देन आई विल गेट, मान लो ई 1 के टर्म्स में अगर मैं डिफरेंशिएट कर दूं तो हो जाएगा 1 प्लस डीई 2 बाय डीई 1 इक्वल्स टू 0 व्हिच इंप्लाइज DE2 by DE1 is negative 1. Fine. So therefore, अगर मैं इस चीज को अब यहां सब कर दूं तो मेरे पास आ जाएगा कि, और क्योंकि मैंने इसको मैक्सिमाइज किया है तो मैं इसको जीरो करने वाला हूं बाद में, राइट? तो therefore, मेरे पास आ जाएगा जीरो इक्वल्स टू ओमेगा 1 डी ओमेगा 2 बाय डीई 2 माइनस ओमेगा 2 डी ओमेगा 1 बाय डीई 1 फाइन। इसको मैं ऐसे लिख लेता हूँ, जीरो हटा के और इक्वल कर देता हूँ, फाइन। और इनफैक्ट ये भी कर देता हूँ, सब एक सबस्क्रिप्ट वाली चीजें एक तरफ, 1 बाय ओमेगा 1 सॉरी ओमेगा 2 1 बाय ओमेगा 1 फाइन। और इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं डी ऑफ लॉन ओमेगा 1 बाय डीई 1 इक्वल्स टू डी ऑफ लॉन ओमेगा 2 बाय डीई 2, करेक्ट? यस 1 बाय लिखा हुआ था। तो हमने क्या देखा, हमने देखा कि जब दो सिस्टम्स को जो बाकी दुनिया से आइसोलेटेड हैं उनको जब छोड़ दिया जाए साथ में एंड दे आर फ्री टू एक्सचेंज वॉट एवर दे वॉन्ट टू एक्सचेंज, इन दिस केस आई एम डिस्कसिंग इन टर्म्स ऑफ एनर्जी, सो वी आर सेइंग दे आर फ्री टू एक्सचेंज एनर्जी विद ईच अदर एंड देन वी अलाउ देम एनफ टाइम दैट थिंग्स स्टॉप चेंजिंग विच इज कॉल्ड इक्विलिब्रियम, सो वी अलाउ देम टू अचीव थर्मल इक्विलिब्रियम विद ईच अदर। थर्मल इक्विलिब्रियम इज द स्पेसिफिक फ्रेज अप्लाइड टू द इक्विलिब्रियम अचीव then describe in terms of energy, समझ गए तुम लोग? Yes। और भी इक्विलिब्रियम होते हैं, जैसे मैकेनिकल इक्विलिब्रियम होता है। मैकेनिकल इक्विलिब्रियम का मतलब है कि जब हम बेसिकली फोर्सेस के टर्म्स में अगर डिस्क्राइब कर रहे होते तो जब इक्विलिब्रियम आ जाता, फोर्सेस वाला इक्विलिब्रियम आ जाता, तो हम कहते हैं मैकेनिकल इक्विलिब्रियम। तो ऐसे ही जो फ्रेज एनर्जी के पॉइंट ऑफ व्यू से लगता है, यानी जब तुम कह रहे हो कि वो एनर्जी एक्सचेंज करना अलाउड है उनको और फिर उन्होंने एक इक्विलिब्रियम अचीव कर लिया, इक्विलिब्रियम का मतलब है थिंग्स हैव स्टॉप चेंजिंग विद टाइम, देन वी से दैट दे हैव अचीव थर्मल इक्विलिब्रियम। ये हो गया थर्मल इक्विलिब्रियम का डेफिनेशन। तो हम कहेंगे कि थर्मल इक्विलिब्रियम, तो थर्मल इक्विलिब्रियम कैसे क्वांटिफाई हो रहा है, उसका हॉलमार्क क्या है? उसका हॉलमार्क है कि ये जो भी क्वांटिटी बनी है ये इक्वल हो जाती है। यानी अब तुम कह सकते हो कि थर्मल इक्विलिब्रियम is when this property, whatever this nameless property, is equal for both systems. तो अब इसका कुछ नाम रखना पड़ेगा, इसका नाम रखा है टेम्परेचर, ठीक है? मोर करेक्टली एक्चुअली क्या है कि हिस्टोरिकल एक्सीडेंट हो गया था, लिटरली इस चीज को टेम्परेचर नहीं बोलते हैं, इसको स्केल करना पड़ता है। तो बेसिकली क्या करते हैं कि हम फिर बोलते हैं देयरफोर वी डिफाइन द डी लॉन ऑफ दिस बाई डी एनर्जी as 1 by inverse of temperature with a proportionality constant, ठीक है? अब देखो, I guess you can see, better तो ये होता कि भाई इसी का नाम temperature रख देते और बोलते T1 equals to T2 हो गया है, मतलब temperature को बोलते कि इसको label लगा दो, d ln of omega by dE को एक sticker लगा दो and call it temperature and then simply say thermal equilibrium का मतलब होता है ये property, जो भी property है ये T1 वो टी टेम्परेचर वो इक्वलाइज हो जाता है। लेकिन अब उसमें बात ये है कि ये एनालिसिस बाद में हुआ, ये जो थ्योरेटिकल एनालिसिस हम कर रहे हैं ये, दिस इज ड्यू टू बोल्ट्समैन एंड दिस वाज डन लेटर, दिस वाज डन आफ्टर द सॉर्ट ऑफ द कॉमन प्लेस और द प्रैक्टिकल मीनिंग ऑफ टेम्परेचर हैड ऑलरेडी बीन डिफाइंड।
जिसको लोगों ने टेम्परेचर बोलना चालू कर दिया था, वो चीज पहले ही एग्जिस्टेंस में आ चुकी थी। तो ये जो मैंने अभी लास्ट में इस तरीके से लिखा है एज इनवर्स, एक तो इनवर्स लिखा है विच इज ऑल्सो काउंटर इंट्यूटिव एट दिस पॉइंट, वाई कॉल इट द इनवर्स ऑफ समथिंग, वाई नॉट कॉल इट सिंपली दैट थिंग, इज टू मेक इट अलाइन विद व्हाट वाज ऑलरेडी बीइंग वाइड इन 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 सॉर्ट ऑफ कॉमन लाइफ बीइंग ऑलरेडी कॉल्ड टेम्परेचर। अगर इसको यहाँ पे टेम्परेचर बोल देंगे तो ये उसका उल्टा हो जाएगा जिसको दुनिया में टेम्परेचर बोला जा रहा था। यानी कि अगर ये चीज पहले हुआ होता और फिर फ़ारेनहाइट और सेल्सियस और ये सब ने बाद में अपना चीजें करा होता, तो आज हम बोलते कि पानी जो है बॉइल होता है 0 डिग्री पे और फ्रीज होता है 100 डिग्री। तुम लोग समझ रहे हो? यस सर। बट दैट वुड नॉट रियली चेंज एनीथिंग क्वालिटेटिवली, इट वुड जस्ट चेंज द लेबल्स ऑन द वैल्यूज। वी कुड वेरी वेल वर्क विद अ डिक्रीजिंग नंबर ऑफ डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ नंबर्स, दैट्स टोटली आर्बिट्ररी। तो प्रॉब्लम ये हो गया कि टू मेक इट अलाइन विद व्हाट वाज ऑलरेडी बीइंग कॉल्ड टेम्परेचर इन द रियल वर्ल्ड, दिस इज डिफाइंड एज द इनवर्स, एंड देन टू मेक इट मैच द वैल्यू एग्जैक्टली अ प्रोपोर्शनैलिटी कॉन्स्टेंट हैज बीन एडेड, बिकॉज इफ यू डोंट एड इट देन इट डज नॉट मैच विद द ऑब्जर्वेबल, लाइक बॉइलिंग पॉइंट और फ्रीजिंग पॉइंट से मैच कराने के लिए, या गैस के टेम्परेचर स्केल से मैच कराने के लिए आइडियल गैस का जो ऑलरेडी बन चुका था, जो ऑलरेडी प्रैक्टिस में था, गैस थर्मोमीटर वाला स्केल, उसके साथ मैच कराने के लिए ये प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट उसने वहां पे घुसा दिया। दिस इज कॉल्ड द बोल्ट्जमैन कांस्टेंट। दिस इज द रीजन फॉर द बोल्ट्जमैन कांस्टेंट एग्जिस्टिंग। इट इज द प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट विच करेक्ट्स द हिस्टोरिकल मिसमैच बिटवीन द प्रैक्टिकली डिफाइंड टेम्परेचर विच केम अर्लियर एंड द स्टेटिस्टिकली डिफाइंड टेम्परेचर विच केम लेटर। ठीक है, आई होप सबको समझ में आ गया होगा। टेम्परेचर जो है इट कैन बी डिफाइंड इन टर्म्स ऑफ मास लेंथ एंड टाइम, राइट? टेम्परेचर कैन बी डिफाइंड इन टर्म्स ऑफ मास लेंथ एंड टाइम? नहीं, दैट्स अ डिफरेंट थिंग, यू आर टॉकिंग ऑफ अ डिफरेंट इशू ऑल टुगेदर। दैट्स नॉट टेम्परेचर बीइंग डिफाइंड इन टर्म्स ऑफ मास लेंथ एंड टाइम, दैट्स द यूनिट ऑफ टेम्परेचर बीइंग डिफाइंड इन टर्म्स ऑफ यूनिट्स ऑफ अदर फिजिकल क्वांटिटीज। हाँ सर, तो वही कह रहा था। तो फिर टेम्परेचर का जो यूनिट है वो फंडामेंटल होना जरूरी नहीं है? टेम्परेचर का यूनिट फंडामेंटल होना जरूरी नहीं है? नहीं, क्यों, ऐसा क्यों? वो तो देख, यूनिट्स आपस में इंटर डिफाइनेबल हैं। वो सिर्फ ये रिफ्लेक्ट करता है कि टेम्परेचर भी दुनिया की एक प्रॉपर्टी है और मास भी दुनिया की एक प्रॉपर्टी है, और दुनिया पूरी कनेक्टेड है, तो कहीं ना कहीं ये आपस में एक इक्वेशन में आते होंगे, राइट? तो इट इज पॉसिबल दैट कि टेम्परेचर को जिस भी यूनिट में मेजर किया जा रहा है और मास और टाइम और उनको जिस भी यूनिट्स में मेजर किया जा रहा है, वो इंटर कन्वर्टेबल यूनिट्स होंगे, क्योंकि ये दोनों ही चीजें, टेम्परेचर और मास या टेम्परेचर और टाइम, दुनिया के ही एस्पेक्ट्स को डिस्क्राइब करते हैं, और दुनिया क्योंकि एक कनेक्टेड दुनिया है, तो ऑब्वियसली देयर वुड बी सम इक्वेशन और इक्वेशंस वेयर बोथ टेम्परेचर एंड मास वुड शो अप। देयर वुड बी ऑब्जर्वेबल फिनोमेना in which we would be measuring both the mass of something and the temperature of something, and there might be an equality, maybe the heat capacity or whatever. So units aapas mein interconvert hona to wo cheez ko reflect karta hai, wo ye uska wo temperature ka interpretation in terms of mass nahi hai. Haan sir, samjha, right? Ye waise interesting question tumne pucha hai, I will think about this. Maybe there is a way to explain this via some analogy, where we are saying that while they are interconvertible in terms of their units, they are not, their interpretations are not. Dekho, you could always say that I can cook up an interpretation. Tum bhai heat capacity ko ulta karke likh do, S equals to MC delta T, aur fir T ko ek taraf karke aur MC ko kar do, aur fir bolo ki heat capacity fundamental cheez hoti hai, to then I am going to define temperature as the whatever, the heat capacity per unit mass. You can do it. Obviously, you can always invert some equation and take one of the properties as being defined by that equation in terms of the other things which you assume are already defined, but that's arbitrary. You are saying heat capacity hame pata hai, wo ek fundamental cheez hoti hai duniya ki, to aur mass fundamental hota hai, to ab unke terms mein ye raha temperature ka interpretation. That's you could very well do that, but over here we are doing something else slightly different. I'll think about it in a sense of how to differentiate these two scenarios, but they are different. Sir, ha sir, agar energy, सॉरी, जो मैक्रो क्वांटिटी है उसको अगर हम हीट ले ले तो एंट्रोपी इक्वल्स के लॉन डब्ल्यू, मतलब के लॉन ओमेगा वाला भी रिलेशन आ जाएगा ना? हाँ, तो अब लेटर क्या होगा आगे जाके, कुछ नहीं है बाकी। जब एक बार ऐसे तुमने कर लिया तो उसके बाद अब तुम किसी भी चीज को कैसे भी डिफाइन कर लो। जैसे एक पॉइंट पे जाके क्या होता है कि जो एंट्रोपी है, एंट्रोपी के भी अलग अलग इंटरप्रिटेशन है,
थर्मोडायनेमिक एंट्रोपी की अलग डेफिनेशन होती है जो तुम लोग पढ़ते हो, द इंटीग्रल ऑफ डी क्यू ओवर टेम्परेचर इन रिवर्सिबली, व्हेन यू डू इट रिवर्सिबली, दैट्स अ इंक्रीमेंटल चेंज ऑफ द स्टैटिस्टिकल इंटरप्रिटेशन ऑफ एंट्रोपी और द स्टैटिस्टिकल मीनिंग ऑफ एंट्रोपी इज दिस, जो यहीं से आता है जो मैंने यहाँ लिखा है. क्योंकि हमने देखा कि सिस्टम जो है हमेशा उस मैक्रो स्टेट की तरफ जाता है जिसके कॉरेस्पॉन्डिंग सबसे ज्यादा माइक्रो स्टेट्स होते हैं, तो एक तरीके से हम ये कह सकते हैं कि सिस्टम अपना ओमेगा को मैक्सिमाइज कर रहा होता है. अब ऑब्वियसली ये एक तरीके से सिस्टम को एक सॉर्ट ऑफ इंटेंशनैलिटी दिया जा रहा है, जैसे सिस्टम को पता है कि उसको क्या करना है, लेकिन ऐसा नहीं है. तुमने देखा भी एग्जाम्पल में, कॉइन वाले एग्जाम्पल में, कि ये सब आर्बिट्ररी है, रैंडमली हो रहा है, सिस्टम कुछ नहीं कर रहा है, बट इज जस्ट एन आउटकम ऑफ रैंडम दिस थिंग. अच्छा आज भी मैंने क्या इसको वो नहीं किया है क्या रिकॉर्डिंग? तो यानी सिस्टम अपने ओमेगा को मैक्सिमाइज करेगा. अब हमने क्या किया, ठीक है भाई लॉन ओमेगा, आगे के भी चिपका दो, तो बोला उसको एस, उस पर एक स्टिकर लगा दिया, नाम रख दिया एंट्रोपी. तो अब वही कहानी जो लंबी सी थी कि सिस्टम जाएगा उस तरफ जिस तरफ उसके मैक्रोस्टेट के ब्ला ब्ला ब्ला, को कहने का छोटा तरीका हो गया सिस्टम एस को मैक्सिमाइज करेगा. सिस्टम जो है उधर जाएगा, कोई भी ऐसा सिस्टम जो इक्विलिब्रियम मतलब बेसिकली इज अंडर दीज सेट ऑफ अजम्पशंस विल बेसिकली ऑलवेज इंक्रीज इट्स एंट्रोपी. तो ये भी एक वर्जन हो गया सेकंड लॉ को स्टेट करने का. दे आर ऑल द सेम थिंग, यू आर जस्ट ऑल यू आर डूइंग इज एग्रीगेटिंग सम सिंबल्स एंड कॉलिंग देम अ डिफरेंट सिंबल एंड देन डूइंग इट. एंट्रोपी के पीछे भी मोटिवेशन यही था, यहां तक आके बात खत्म हो जाती. जैसे अगर टेम्परेचर पहले से ही एक चीज नहीं होती दुनिया में, तो बोल्ट्समैन यहाँ आके रुक सकता था और इसका कुछ और नाम रख देता, या टेम्परेचर ही रख देता, हमें क्या पता क्या नाम रखता. लेकिन क्योंकि टेम्परेचर दुनिया में ऑलरेडी एक चीज थी, और क्लासिकली यानी क्लासिकल थर्मोडायनेमिक्स में, मैक्रो थर्मोडायनेमिक्स में ये स्टेटमेंट ऑलरेडी ट्रू था कि जब थर्मल इक्विलिब्रियम का मतलब टेम्परेचर इक्वलाइज है, तो देन ही कॉल्ड इट टेम्परेचर इन रेट्रोस्पेक्ट. सिमिलरली एंट्रोपी भी ऑलरेडी एग्जिस्टिंग था, क्लासिकल एंट्रोपी वो डी क्यू बाई टी वाला, और ये चीज ऑलरेडी एक तरीके से इन अ वे फॉर्मुलेटेड था, यू कुड से कि एंट्रोपी इंक्रीज होगी. तो इट मेड सेंस टू से कि भाई इसी को एंट्रोपी बोल देते हैं. बस ऑब्वियसली वी वुड हैव टू से दिस इज अ स्टैटिस्टिकल इंटरप्रिटेशन ऑफ एंट्रोपी, जैसे दिस इज अ स्टैटिस्टिकल इंटरप्रिटेशन ऑफ टेम्परेचर, देन दिस इज अ स्टैटिस्टिकल इंटरप्रिटेशन ऑफ एंट्रोपी. एंड इन फैक्ट इट इज प्रूवेबल दैट क्लासिकल एंट्रोपी एंड स्टैटिस्टिकल एंट्रोपी आर द सेम थिंग. So I mean, what all of these things mean at the end of the day is that the micro picture or the micro description is on solid ground. It relates to the macro picture. It is not some parallel universe in which you are just developing a parallel theory with parallel set of terms which sound the same but have nothing to do with their counterparts in classical thermodynamics. They are all the same thing, but different interpretations of the same quantities. If you want a macro picture, there is one way of defining entropy. If you want a micro picture, there is another way of defining entropy. And they're all related because of course heat, jo entropy ka jo entropy ka jo macro description hai, usme jo quantity heat hai, wo khud microscopically describable hai as something. So there is linkage between the macro system and the micro system via all the terms. And so therefore he ended up calling this also entropy. And therefore the second law still remains the same second law. Whether you state it classically or statistically, it says the same thing. Entropy increases. Fine. So in any case, ye basically, ye jo yahan pe likha hua hai, statistical interpretation of temperature ka. Ab iska point ye hai, ye to chalo apne aap mein ek explanatory point ho gaya. इसका जो यूटिलिटी आता है, जो हमारे लिए सॉर्ट ऑफ ज्यादा रेलिवेंट होगा एक तरीके से, ये मैंने तुम्हें बता दिया. आई कुड हैव एक्चुअली स्किप दिस एंड सिंपली सेड कि एक्चुअली ये होता है एंड देन मूव्ड ऑन, बट आई थॉट दिस इज रादर इंटरेस्टिंग टू अंडरस्टैंड फ्रॉम अ वेरी बेसिक पॉइंट ऑफ व्यू व्हाट वी आर ट्राइंग टू डू, तो इसलिए मैंने बताया. बट द मोर सॉर्ट ऑफ यूजफुल थिंग और रादर समथिंग दैट वी कैन एक्चुअली अप्लाई एज अ प्रॉब्लम और समथिंग विच इज मोर क्लोजली रिलेटेड टू मेजरेबल थिंग्स इन द रियल वर्ल्ड is the idea of the Boltzmann factor.
ठीक है। तो ये भी इसी से आएगा, मैं बता देता हूँ कैसे आता है। इसमें थोड़ा सा और बिट ऑफ मैथमेटिक्स है, बट दैट्स आल्सो इंटरेस्टिंग टू सी एंड लर्न। हमने क्या किया था पूरा डिस्कशन में, बेसिकली ये कहानी ये थी कि दो सिस्टम लिए गए थे, वन और टू, और उनको आपस में एनर्जी एक्सचेंज करना अलाउ किया गया था विदाउट द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड इंटरफेयरिंग। एंड देन वी फाइंड द नेचुरल कॉन्सिक्वेंस ऑफ दैट इज दैट द होल टोटैलिटी ऑफ द सिस्टम विल गो टू दैट मैक्रो स्टेट कोरिस्पॉन्डिंग टू विच इट हैज द मोस्ट माइक्रो स्टेट, और जिसको फिर हमने बाद में बोला via the invention of the label temperature in more concise terms, that the system, when two systems are left to themselves and they are allowed to exchange energy with each other, then the condition for their equilibrium, the meaning of achieving thermal equilibrium, is that this property called temperature will equalize. The thing that will equalize is called temperature. It is a property, maybe it doesn't sound look very intuitive ki bhai kya hai ye derivative of ln of microstates over energy, but no matter what it is called temperature, and temperature is what will be equal for the two things, not the energy. Keep in mind, ye matlab nahi hai ki dono systems ka energy equalize ho gaya. That can be a special case if the two systems are identical, then of course they will also end up, as a consequence of having equal temperatures, also end up having equal energies, but that's a special case. In general they will not have equal energies, but what they will have as equal in equilibrium is the temperature. Theek hai, to ab yahi situation ko leke main kya kar raha hu, ab hum yahan se ट्रांजिशन कर रहे हैं इनटू द मोर मैक्सवेल डिस्ट्रीब्यूशन साइड ऑफ थिंग्स। अगर मैं बोलूं कि सिस्टम वन जो है इसी पूरे सिचुएशन में, सिस्टम वन जो है वो एक मैसिव सिस्टम है। मैसिव सिस्टम से मतलब है कि वो ऐसा सिस्टम है कि अगर उसको कुछ भी एनर्जी इवन रखना है तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग उसके जो नंबर ऑफ माइक्रोस्टेट्स हैं वो ह्यूमंगसली लार्ज है। मतलब लिटरली फॉर एनी वैल्यू ऑफ इवन, ओमेगा वन इवन इज प्रैक्टिकली टेंडिंग टू इन्फिनिटी। और सिस्टम टू जो है वो इतना छोटा है कि इतना सिंपल सिस्टम है, तो मैं ऐसे बनाता हूं उसको कि ये रहा सिस्टम वन और ये रहा सिस्टम टू। और वही सिचुएशन हो रही है, इनको फिर से दुनिया से आइसोलेट कर दिया गया। मान लो मैंने वो बना दिया, दुनिया से आइसोलेटेड है। तो ये जो सिस्टम है ये इतना ह्यूमंगस है कि कोई भी एनर्जी के कॉरेस्पॉन्डिंग जब तुम इसकी माइक्रो स्टेट्स कैलकुलेट करोगे फॉर एनी टोटल, अभी भी फिक्स्ड है सिस्टम का ई है जिसमें से ई1 इसके पास हो सकता है और ई2 इसके पास हो सकता है, बट फॉर एनी वैल्यू ऑफ ई1 ओमेगा 1 इज जस्ट टेंडिंग टू इन्फिनिटी। सो मे बी दिस सिस्टम हैज लाइक मोल्स ऑफ पार्टिकल्स, एंड सो ऑब्वियसली टू हैव अ टोटल ऑफ लेट्स से 10 जूल्स ऑफ एनर्जी, इट हैज एन नियरली इनफाइनाइट वैरायटी ऑफ वेज इन विच इट कुड हैव 10 यूनिट्स ऑफ एनर्जी। That guy has 2, this guy has 1, that guy has 4, that guy has something, and the rest of them has 0. Everybody has 0.1, 0.1, 0.1. So there are, because it has, let's say, too many particles, it has, its multiplicity is basically for any value of even tending to infinity. Does that make sense? Sir, both the systems can hold any amount of energy, but for some amount of energy in the system 1, its multiplicity will tend to infinity. For any amount of energy, टोटल अभी भी फिक्स्ड है, टोटल ई है, वो ई1 प्लस ई2 का ही सम है, ई1 प्लस ई2 का ही सम है। इसके पास अभी मान लो ई1 है और इसके पास अभी मान लो ई2 है, ठीक है। तो मैं ये कह रहा हूं कि जो सिस्टम वन है वो इतना लार्ज है कि फॉर एनी अमाउंट ऑफ ई1, ये जो ई का डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है दो पीसेज में, उसमें से कुछ भी तुम इसके पास रखो, उसको रखने के नियरली इनफाइनाइट तरीके। और सिस्टम टू इतना छोटा और इतना सिंपल है, मतलब उसके सब पार्ट्स ही नहीं है, एक तरीके से तुम बोलो पॉइंट मास भी नहीं है, क्योंकि अगर मैं काइनेटिक एनर्जी की बात करूं तो उसको भी रखने के इनफाइनाइट तरीके होते हैं। तो बहुत ही कुछ ऐसा अल्ट्रा सिंपलिस्टिक सिस्टम है ये कि इसमें कुछ भी एनर्जी, तुम चार जूल अगर इसके पास रखना चाहते हो तो लिटरली एक ही तरीका है चार जूल रखने का, मतलब हर माइक्रोस्टेट में एक ही माइक्रोस्टेट, समझ गए तुम लोग? यस सर। तो इस टाइप का जो सिस्टम होता है इसको बोलते हैं रिजर्वॉयर, ठीक है। एंड लेट मी कॉल दिस पार्टिकल, आई मीन व्हाट एल्स टू कॉल इट, राइट? एंड सो व्हाट वी आर इन्वेस्टिगेटिंग राइट नाउ इज द सिचुएशन ऑफ अ पार्टिकल अचीविंग थर्मल इक्विलिब्रियम विद अ रिजर्वॉयर।
अब मैं तुम्हें एक्चुअली पहले से ही बता देता हूँ कि ये किस तरफ जा रही है स्टोरी मैथ करने से पहले। अगर तुम अब आ जाओ एक कंटेनर में जिसमें आइडियल गैस है, ठीक है, तो बंच ऑफ पार्टिकल्स हैं, एक मोल पार्टिकल है, और हो सकता है पहले एक नॉन स्टेडी स्टेट रही हो, यानी कि तुमने जो है पार्टिकल्स को पहले सबको जीरो एनर्जी पे रखा हो, सब रेस्ट पे थे, और फिर तुमने एक कॉर्नर से अचानक से 6-7 पार्टिकल को जोर से हिट कर दिया हो, तो पहले जो है एनर्जी का पूरे में डिस्ट्रीब्यूशन सॉर्ट ऑफ इनइक्विटेबल है, वो एक जगह कॉन्सेंट्रेटेड है, लेकिन ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम सब टकराएंगे टुकराएंगे और अल्टीमेटली इसके अंदर एक स्टेडी स्टेट बन जाएगी। अगेन कीपिंग इन माइंड कि जब वो स्टेडी स्टेट जैसी सिचुएशन बन गई होगी, जिसको फाइनली हम जाके मैक्सवेल डिस्ट्रीब्यूशन बोलते हैं, राइट, यू ऑल अंडरस्टैंड दिस आइडिया दैट इवन व्हेन यू से कि भाई एक आइडियल गैस एक कंटेनर में है और वो एक इक्विलिब्रियम स्टेट है, मीनिंग उसके कोई भी मैक्रो प्रॉपर्टीज टाइम के साथ चेंज नहीं हो रहे, तो उसका मतलब ये नहीं होता कि इंटरनली उसके माइक्रो स्टेट्स चेंज नहीं हो रहे, वो कॉन्स्टेंटली मल्टीपल माइक्रो स्टेट्स के थ्रू साइकिल कर रहा है, क्योंकि पार्टिकल्स टकरा रहे हैं, अभी इसके पास 3 है, अभी उसके पास 4 है, लेकिन वो सारे माइक्रो स्टेट्स अपने मेन माइक्रो स्टेट के ही कॉरेस्पॉन्डिंग है, जो हमारा मेन माइक्रो स्टेट है जो ओवरवेलमिंगली डोमिनेट कर रहा है उसी में सिस्टम पड़ा हुआ है, तो हम कह रहे हैं सिस्टम ओवरऑल जो है इक्विलिब्रियम पे है, लेकिन अंदर से माइक्रो स्टेट्स कॉन्स्टेंटली रैपिडली साइकिल हो रहे हैं, ठीक है, मेक सेंस। तो अब अगर इस कंटेनर के अंदर घुस के मैं एक पार्टिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से सिचुएशन को देखूं, तो बाकी सारे पार्टिकल्स मेरे लिए रिजर्वॉयर है, तुम समझ गए? Yes, sir. यानी अगर इस कंटेनर के अंदर टोटल एनर्जी 10 है, तो मैं ये फाइंड करना चाहता हूं कि उस 10 में से अगर मैं एक पार्टिकल हूं, अब से फ्रॉम दिस पॉइंट ऑनवर्ड्स आई एम वन ऑफ द पार्टिकल्स इन द कंटेनर, मैं ये सोचना चाहता हूं कि अगर उस टोटल 10 में से मेरे पास एक जूल है, तो बाकी 9 जूल बाकी सारों के बीच में डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो ये कितने तरीके से हो सकता है कि मेरी एनर्जी इतनी है, मैं अपने पे फोकस्ड हूं, मैं अपनी एनर्जी में इंटरेस्टेड हूं कि मेरे पास एक जूल है, लेकिन क्योंकि मैं एक लार्ज कलेक्शन ऑफ पार्टिकल्स के साथ थर्मल कॉन्टैक्ट में हूं, इन द सेंस ऑफ कि हालांकि मेरी एनर्जी चेंज होती रहती होगी, एज एन इंडिविजुअल पार्टिकल इट वुड बी कॉन्स्टेंटली फ्लक्चुएटिंग, क्योंकि मैं बार बार टकराता हूँ, कभी मैं बीच में रेस्ट पे भी आ जाता हूँ, फिर कोई मेरे को ठोक देता है, फिर मैं चल पड़ता हूँ, तो वो सब होता रहता होगा, लेकिन अगेन हम इन द लिमिट लगाएंगे तो एवरेज की बात हो जाएगी कि बाकी सबके पास एक बाकी रिमाइंडर अमाउंट ऑफ एनर्जी और मेरे पास एक अमाउंट ऑफ एनर्जी है, इसके होने की प्रोबेबिलिटी पे मैं आ रहा हूँ। एंड क्योंकि ये एनालिसिस इनमें से किसी भी पार्टिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से किया जा सकता है, यानी यू कुड बी एनी वन ऑफ द पार्टिकल्स एंड द रेस्ट ऑफ देम बिकम द रिजर्वॉयर, देन व्हाट इट विल इवेंचुअली टेल यू इज द प्रोबेबिलिटी दैट अ पार्टिकल हैज दिस मच एनर्जी इन अ लार्ज कलेक्शन ऑफ पार्टिकल्स हैविंग दिस मच टोटल एनर्जी, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी दैट वन ऑफ देम हैज दिस मच एनर्जी, डू यू फॉलो? यस सर। व्हिच इज व्हाट द मैक्सवेल बोल्ट्जमैन डिस्ट्रीब्यूशन इज, तुम्हें अल्टीमेटली वो ये बताता है कि अगर तुम बोल रहे हो कि एक पूरा कंटेनर है जिसमें 50 जूल एनर्जी है, जो मान लो लेट्स से सिंपल आइडियल गैस है, पॉइंट मास है, तो सबके पास काइनेटिक एनर्जी हो सकती है, तो तुम ये सवाल पूछ रहे हो कि कितने, अगर टोटल 50 जूल है कंटेनर में, तो हाउ मेनी ऑफ देम हैव काइनेटिक एनर्जी बिटवीन दिस एंड दिस वैल्यू, और आई मीन द वे यू आस्क इट इज हाउ मेनी हैव दिस एग्जैक्ट वैल्यू, बट टेक्निकली इट इज लाइक इन अ रेंज, so to get to that point you are starting from this whole idea of a particle being in thermal contact or in thermal equilibrium with a reservoir, theek hai, fair enough, to ye karne ke liye main kya likhunga ki ab jo hai let's say ki pure system ki multiplicity fir se waisi likhni padegi, tum bologe ye equals to ye jo maine pehle likha tha और ये, ठीक है, गिवन द फैक्ट दैट e1 प्लस e2 इज अ कांस्टेंट एंड e, फाइन, यस सर, ओके, इसको मैं ऐसे लिख लेता हूं क्योंकि मैं पूरा डिस्कशन अब e2 के टर्म्स में करने वाला हूं, क्योंकि मैं e2 हूं, मैं सेकंड सिस्टम हूं, विच इज द पार्टिकल, लोन पार्टिकल, तो e2 ही अपना पैरामीटर पकड़ के चलते हैं, उसी के टर्म्स में सारा एनालिसिस करेंगे, क्योंकि अल्टीमेटली मैं इसमें इंटरेस्टेड हूं कि मेरे पास e2 होने की क्या प्रोबेबिलिटी। सर मतलब एक पार्टिकल के लिए निकाला, फिर आइसोट्रोपिक नेचर से स्पेस के सारे पार्टिकल्स के लिए वो कर दिया। हाँ करेक्ट,
हम कोई और assumption तो ले नहीं रहे हैं कि ये पार्टिकल कुछ यूनिकली सिचुएटेड है उसके अंदर या कुछ है, क्योंकि हमारा अब तक का सारा डिस्कशन बेसिकली एक बहुत जनरलाइज डिस्कशन है. तो एसेंशियली इट इज एप्लीकेबल टू एनी पार्टिकल दैट यू कुड हैव चोजन एट रैंडम. ठीक है, तो व्हाट आई एम देन ट्राइंग टू डू इज बेसिकली से कि अब अगर मैं वही लॉजिक लगाऊंगा इधर से, मैं बोलूंगा कि टोटल मेरे पास ओमेगा है और इंडिविजुअली वो जो है E2 के टर्म्स में मैंने लिख लिया ऑलरेडी. अब अगर मैं ये बोलूं कि अच्छा मैंने ये ऑलरेडी बोल दिया कि भाई ये तो एक लार्ज नंबर है ही, पता जो भी ये चीज लिखा हुआ है, लेकिन ये तो हमने बोल ही दिया कि वन है हर केस में, राइट? अग्रीड? यस सर. तो दीप, अब मैं प्रोबेबिलिटी के टर्म्स में ही बोल देता हूं, वैसे तो हाँ ठीक है, माइक्रो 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 स्टेट के टर्म्स में हम कर रहे हैं. अब यहां पे हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग इसको बेसिकली इसका पूरे का ये करते हैं, लॉन ले लेते हैं. ये मैं सेपरेट लिख देता हूं कि द प्रोबेबिलिटी ऑफ मी हैविंग ई टू एनर्जी, आई मीन विच इज द सेम एज द रेस्ट ऑफ देम हैविंग ई वन एनर्जी, राइट? तो मैं अपने पे फोकस करके बोल रहा हूं, इज प्रपोर्शनल टू दिस क्वांटिटी. फाइन, करेक्ट? यस. प्रोपोर्शनैलिटी इसलिए क्योंकि प्रोबेबिलिटी वन से कम होना चाहिए. अभी तो ये सामने तो मल्टीप्लिसिटी लिखा है, वो तो लिटरल नंबर है, तो जब इसको टोटल से डिवाइड कर दिया जाएगा तो ये प्रॉपर प्रोबेबिलिटी बन जाएगा, जिसे हम कहते हैं नॉर्मलाइजेशन, दैट प्रोसेस ऑफ डिवाइडिंग बाय ऑल पॉसिबल आउटकम्स. आई मीन दिस इज द आउटकम्स विच आई एम इंटरेस्टेड इन, विच कॉरेस्पॉन्ड टू मी हैविंग ई टू एनर्जी. But there are other possible outcomes also. So if I divide by the entirety of all outcomes, then it will be a number which will be less than one, and that's called the probability. So वो नहीं किया तो इसलिए proportional लिखा हुआ है. But basically that's the idea. Omega one कैसे होगा? Directly proportional. Omega two तो zero, sorry, omega two तो one हो गया ना? मैंने बोला है कि मैं एक single particle हूँ और मैं इतना simple system हूँ कि मेरे पास कोई भी energy रखने का एक ही तरीका होता है. तो मेरा मल्टीप्लिसिटी फंक्शन किसी भी वैल्यू ऑफ E2 के लिए वन ही होता है. तो यानी पूरे सिस्टम का जो ओमेगा है, जो कि ये डिस्क्राइब कर रहा है कि अभी सिस्टम में तुम्हारे पास E2 है और बाकी सबके पास मिला के E1 है, ये जो माइक्रोस्टेट है सिस्टम की, इसकी प्रोबेबिलिटी इसी नंबर के तो प्रोपोर्शनल होगी. हाँ सर, समझ गया. और वो प्रोबेबिलिटी कि सिस्टम में अभी E1 E2 स्प्लिट हो रखा है, को हम ये भी तो कह सकते हैं कि वो है वही प्रोबेबिलिटी कि मेरे पास E2 है. That's just a different way of seeing it. Whether I say the system has an E1 E2 split with E1 being the rest of them and E2 being me, or I say it is the same as me having E2 energy, are the same probabilities and it is proportional to that number. Fine, that is what I'm saying. Yes. तो देन व्हाट वी डू इज हम इसका लॉन ले लेते हैं, और लॉन इसलिए ले रहे हैं, आई सपोज तुम देख सकते हो लॉन क्यों ले रहे होंगे. यस सर. लॉन इसलिए ले रहे हैं क्योंकि अभी हम फाइनली पूरी चीज को टेम्परेचर के टर्म्स में लाना चाहते हैं, और अभी हमने डिफाइन किया टेम्परेचर एज अ न्यू प्रॉपर्टी विच इज इन टर्म्स ऑफ लॉन ऑफ द ओमेगा फंक्शंस. तो मैं पहले से ही लॉन वॉन के टर्म्स में लिख के फिर कुछ करूं, और उससे जो है फिर लास्ट में कुछ कुछ बचेगा, तो जो जहां पे मैं टीटी डाल दूंगा टेम्परेचर वन टेम्परेचर टू, तो द होल थिंग विल कम आउट टू बी इन टर्म्स ऑफ टेम्परेचर विच हैज अ रिलेशनशिप टू द रियल मेजरेबल टेम्परेचर ऑफ सिस्टम्स. देन आई विल हैव सम फाइनल आंसर्स इन टर्म्स ऑफ अ मैक्रो मेजरेबल प्रॉपर्टी विच इज नोन इन द वर्ल्ड सेपरेटली एज टेम्परेचर, राइट? दैट्स द आइडिया. तो अगर मैं इसका लॉन ले लूंगा तो बेसिकली वो इसका लॉन है. अब मैं क्या कर रहा हूँ, ये ऑब्वियसली अब एक इस टाइप की बात है कि मैं ये कह रहा हूं कि बीइंग वन पार्टिकल अमंगस्ट अ कलेक्शन ऑफ प्रैक्टिकली इनफाइनाइट पार्टिकल्स एंड गिवन दैट एनर्जी विल बी डिस्ट्रीब्यूटेड रफली इन सम सेंस, E2 इज ऑलवेज बाउंड टू बी अ वेरी स्मॉल नंबर. डू यू अग्री? यस सर. आई मीन
ये तो ठीक है भाई, तुम इन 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 कम्प्लीटली आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट तो ये कह ही सकते हो कि भाई इवन ए टू कुछ भी हो सकते हैं, टोटल 10 है तो मेरे पास, मैं अकेला पार्टिकल हूँ और मेरे पास 6 और बाकी सारे एक मोल के पास 4 है, इज लाइक वन पॉसिबिलिटी. बट इन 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 जनरल बींग वन आउट ऑफ अ लार्ज कलेक्शन ऑफ पार्टिकल्स, द एनर्जी दैट यू कैरी फ्रॉम द एंटायरिटी इज अ वेरी स्मॉल नंबर. सो इट्स इट्स रीजनेबल टू से कि ई टू इज मच स्मॉलर देन ई, द एनर्जी दैट आई एम कैरिंग एज अ सिंगल कॉम्पोनेंट ऑफ अ लार्ज सिस्टम is a very small number. ठीक है, it's basically tending to zero in the limit. I mean, you could say E is tending to zero. And then what I'm going to do is, I am going to expand this via its scalar. E2 is tending to zero. E2 is tending to zero, sorry. Taylor series about E2 equals to zero. अब I don't know if you guys know Taylor series, but मैं quickly यहाँ पे short में बता देता हूँ. सर पता है कैलकुलस पे करवा, सर लिमिट्स में करा दिया. ठीक है, तुम्हें टेलर सीरीज पता है, तुम एक पॉइंट के अबाउट एक फंक्शन को उसके क्लोजली अगर ट्रूली इनफाइनाइट टर्म्स लिख दोगे तो लिटरली वो वही वैल्यू दे देगा जो फंक्शन की उस जगह पे वैल्यू, वो जो जगह है उसको बोलते हैं उसके अबाउट हम एक्सपेंड कर रहे हैं. तो यहाँ पे मैं ई टू इक्वल टू जीरो के अबाउट इस फंक्शन को टेलर सीरीज से एक्सपेंड कर रहा हूँ, राइट. तो अब लॉन का बेसिकली जनरल फार्मूला होता है टेलर का किसी भी फंक्शन के लिए, लॉन के लिए अलग से कुछ नहीं है. बेसिकली अगर तुम किसी भी फंक्शन को ए के अबाउट एक्सपैंड कर रहे हो, एक्स इक्वल्स टू ए के अबाउट, मतलब एक्स के टर्म्स में बोल रहा हूँ, तो तुम उसको लिखते हो एज द समेशन ऑफ एन इन्फिनिटी ऑफ टर्म्स, वेर यू फर्स्ट से दैट यू हैव द nth डेरिवेटिव ऑफ द फंक्शन एट एक्स इक्वल्स टू ए मल्टीप्लाइड टू एक्स माइनस ए टू द पावर एन, I mean, ith या वो ith में भी लिख सकते थे, over n factorial, and n is basically going to tend to infinity. ये general Taylor series का formula है किसी भी function के लिए, तो lon के लिए भी लगा सकते हैं इसको. तो मैं basically इसको लगा रहा हूँ onto lon of omega e minus e2. सही है? Yes. मतलब you could say कि इसको ही x बोला जा रहा है ना, ऐसे कर सकते हो substitute. और फिर तुम एक तरीके से x को e के अबाउट एक्सपेंड कर दो, समझ गए क्यों? Yes. क्योंकि तुम टेक्निकली e2 इक्वल टू जीरो के अबाउट एक्सपेंड कर रहे हो, तो e2 जब जीरो होगा तो ये पूरा वेरिएबल जो e माइनस ई टू एक्स है वो e के e हो रहा होगा उस समय. तो मैं एक तरीके से लॉन ऑफ ओमेगा वन x को एक्सपेंड कर रहा हूँ अबाउट x इक्वल्स टू e, है ना. तो वो जब मैं एक्सपेंशन लिखूंगा तो वो ये बन जाएगा, बनेगा लॉन ऑफ सॉरी ओमेगा, क्योंकि ओमेगा भी है, ओमेगा के भी उसमें वो आएंगे. तो ये बन जाएगा लॉन ऑफ सॉरी ये तो यही है जो मैं लिख रहा हूँ, यहाँ पे आएगा क्या आएगा, एक्स मैंने लिया ई माइनस ई टू, तो मैंने उसको किया डिफरेंशिएट, ओमेगा आया पहला टर्म तो सिंपली कोई डेरिवेटिव नहीं है, जीरो भी आएगा तो सीधे ये आएगा वैल्यू, फंक्शन का ही वैल्यू एट दैट वैल्यू ई ही आ जाएगा, है ना. सही है, बराबर. yes. फिर आएगा, अब डिफरेंशिएट किया तो पूरा फंक्शन है लॉन ऑफ ओमेगा ऑफ दैट, ई टू द पावर एन नहीं आएगा. नहीं नहीं, पहला एन जीरो है ना. अच्छा हाँ ठीक है, पहला एन तो जीरो है और जीरो है और एफ एन जीरो है, जीरो एथ डेरिवेटिव है तो बेसिकली कुछ नहीं होता है ना. फिर वन ले रहा हूँ, वन वाला ले रहा हूँ ना, वन करेक्ट, ये n इक्वल टू वन वाला टर्म है, जीरो वाला टर्म तो कुछ भी नहीं देगा ना. नहीं जीरो जीरो वाला टर्म, ये जीरो ही टर्म है. नहीं नहीं, n की वैल्यू की बात कर रहा हूँ. हाँ सर, n इक्वल टू जीरो टर्म यही है, n इक्वल टू जीरो टर्म यही है, करेक्ट, n इक्वल टू जीरो टर्म यही है. n इक्वल टू वन टर्म हो जाएगा पहला डेरिवेटिव x माइनस ए बेसिकली बीइंग दैट वैल्यू बाय वन, ये बनेगा ऑब्वियसली पहले क्योंकि लॉन है तो नीचे ये आ गया, फिर d बाय डी ई टू ऑफ लॉन दिस और उसमें वो वैल्यू डाल दिया e2 टेंडिंग टू जीरो. सही है, करेक्ट लिख रहा हूँ मैं, आई होप. yes. लग तो रहा है करेक्ट है, फिर आगे आगे लिख दिया, बराबर है, जीरो टर्म फर्स्ट टर्म. हाँ ठीक है, अब हम अप्रोक्सीमेट कर रहे हैं ऑब्वियसली,
तो आगे वाले टर्म्स में इसमें से ड्रॉप कर दूंगा, बस ये टर्म उठा लूंगा। सर वो ओमेगा वन आएगा, ओमेगा वन आएगा, और सर पहले टर्म में वो लॉन ऑफ ओमेगा वन ही होगा, और दूसरे में वो लॉन ऑफ ओमेगा वन ई होगा या ओमेगा वन इंटू ई होगा, मतलब लॉन होगा या फिर ये होगा ना। हाँ मतलब मैंने दोनों चीजें कर दिया एक साथ, ये कह रहे हो ना। हाँ सर। हाँ बस यही है, ठीक है चलो, मतलब डिफरेंशिएट करके वो नीचे आ जाएगा, फिर उसका डेरिवेटिव आ जाएगा, ऐसे लिख देते हैं, और साथ में e2 भी मल्टीप्लाई हो जाएगा बराबर। ठीक है, और फिर आगे के टर्म्स आ जाएंगे। हाँ ठीक है, अभी ठीक है, वो मैंने डबल कर दिया ना, डिफरेंशिएट भी कर दिया और लॉन रहने भी दिया, वो गलत हो गया। अब ठीक है, तो ये हो गया। अब मैं क्या बोलूंगा, बस मैं एक चीज बोल देता हूँ फिर आज के लिए खत्म कर देते हैं। अब मैं इसको नेक्स्ट पेज पे लिख लेता हूँ, लॉन ऑफ ओमेगा वन ई प्लस ई टू डी बाई डी ई टू ऑफ लॉन ओमेगा वन। ठीक है, लॉन ऑफ ओमेगा वन ई प्लस ई टू डी बाय डी ई टू लॉन ऑफ ओमेगा वन ई। ठीक है, ये है हमारी चीज, करेक्ट सर। पहले में वो लॉन ओमेगा वन इंटू ई है या लॉन ऑफ ओमेगा वन ई है? लॉन ऑफ ओमेगा वन ई है, तुम क्या कह रहे हो? तो मतलब लॉन ओमेगा वन इंटू ई है या फिर लॉन ऑफ ओमेगा वन ई है? लॉन ऑफ ओमेगा वन ई है, इंटू नहीं है, इंटू तो मैं आगे लिखूंगा। ठीक है, है ना, वो तो वही है ना, पहला टर्म जो फंक्शन लिखा हुआ था वही वैल्यू है इसकी, at e2 equal to 0 literally। फिर दूसरा है डेरिवेटिव, फिर e2 0 डाल दिया है, लेकिन वो ऑब्वियसली वो वैल्यू से e2 इधर आ गया बाहर। ठीक है, अब सही है, यस yes। और d by de2 है, d by de है, सही है, हाँ ठीक है। अब ये जो, क्योंकि वो बन गया ना ये चीज, हम यही बनाना चाह रहे थे बेसिकली, टेम्परेचर बनाना चाह रहे थे हम, तो मैं इसको लिख सकता हूं लॉन ऑफ, ये तो यही है, प्लस E2, और ये होना चाहिए 1 बाय KBT, सही है? Yes। वैसे तो टेक्निकली तो T1 T2 होता, लेकिन अब क्योंकि तुम कह रहे हो कि इक्विलिब्रियम आ गया, तो T1 इक्वल टू T2 इक्वल टू T, ये सिस्टम का टेम्परेचर है इक्विलिब्रियम में। आगे के टर्म्स ड्रॉप कर दिए गए, है ना, अब ठीक है। और ये सब क्या था, ये था लॉन ऑफ वॉट एवर द होल थिंग, सही है, बराबर है। तो अब मैं अगर इसको पूरे को, इस वाले टर्म को ऐसे लिख दूं कि लॉन ऑफ ये इक्वल्स टू लॉन ऑफ, ये सब तो कॉन्स्टेंट्स ही हैं, प्लस ऐसे लिख सकता हूँ लॉन ऑफ ई की पावर ये, है ना? यस सर। एक्चुअली माइनस साइन आना चाहिए, मुझे पता है आएगा, तुम्हें भी पता है आएगा, तो कहीं माइनस मिस हो गया क्या हमारा? माइनस क्यों नहीं आ रहा है, यहाँ पे माइनस होना चाहिए, देख लेंगे बाद में, टेलर सीरीज में शायद यहाँ माइनस आना चाहिए था, क्यों पता नहीं सर, डेरिवेटिव लेने में आया होगा, क्योंकि यहाँ तो माइनस आना ही चाहिए ना, ऑब्वियस सी बात है सर, वन सर शायद माइनस, आप मतलब यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे माइनस है, अब प्लस है, ठीक है अभी, यस बराबर। तो देयरफॉर ये कह सकते हैं, ठीक, यस। और ये क्योंकि तुम्हारी प्रोबेबिलिटी है कि सिस्टम जो है उस स्टेट में है जिसमें तुम्हारे पास ई एनर्जी है, ई टू एनर्जी है, बराबर, मतलब सिस्टम के लिए, सिस्टम वाइड तुम बोल रहे हो कि सिस्टम में स्प्लिट हुआ ईवन ई टू में, लेकिन अपने पॉइंट ऑफ व्यू से तुम कह रहे हो कि भाई इस समय वो स्टेट हो रखी है सिस्टम की, मेरे पास ई टू एनर्जी है। तो अगर प्रोबेबिलिटी के टर्म्स में बोले तो ये प्रोपोर्शनल हो गई टू दिस वैल्यू, बराबर, फिर से मैंने प्रोपोर्शनलिटी लगा दी, दिस बीइंग सम कांस्टेंट, यस करेक्ट, ये है हमारा मेन पॉइंट। अब मैं इसको ऐसे जनरल लिख लेता हूँ सबस्क्रिप्ट हटा के, कि द प्रोबेबिलिटी दैट यू एज अ पार्टिकल हैव सम ई अमाउंट ऑफ एनर्जी
in the system where you are one and the rest of them are the reservoir is proportional to this quantity. Yes. ये था main point जिसपे हम आना चाह रहे थे. ये है इसका bottom line. और ये जो quantity इधर लिखा हुआ है the e exponential part, this is called the Boltzmann factor. The Boltzmann factor corresponding to energy E. यानी if you are a particle or a small system which is in contact, thermal contact, has achieved thermal equilibrium with a large reservoir, then the probability that you have energy E is proportional to your Boltzmann factor, which is given by this number. तो ये एक statistical analysis हो गया, क्योंकि हम detailed analysis नहीं कर सकते थे, तो हमने एक probabilistic analysis कर लिया, जो हमें ये बताता है कि हालांकि हम ये नहीं कह सकते हैं कि obviously इसमें assumptions है, ये assumption है कि तुम्हारी एक ही microstate होती है, you are such a simple system that your microstate is literally your macrostate, but nevertheless the probability that you are carrying E energy out of the total. Confused मत होना, यहाँ पे मैंने change कर दिया है. This E is not no longer the total energy of the system. Right? I hope you understand. Yes, sir. है ना? E is the energy you are carrying. Obviously यहाँ तो subscript के साथ आया, but basically I'm dropping the subscript from this point onwards. So this is the probability that you have this much energy. It is proportional to this factor. आप इसको normalize कर लेंगे, तो फिर जो है ट्रू प्रोबेबिलिटी बन जाएगी. ट्रू प्रोबेबिलिटी बनाने के लिए तुम इसको ये करोगे कि सारे बोल्ट्ज़मैन फैक्टर के साथ इसको डिवाइड कर दोगे. एसेंशियली लाइक यू कुड से कि मतलब मैं डिस्क्रीट पहले लिख रहा हूँ, डिस्क्रीट वर्जन, कि द ट्रू प्रोबेबिलिटी ऑफ यू हैविंग अ पर्टिकुलर एनर्जी ई आई विल बी ई टू द पावर माइनस ई आई ओवर के बी टी over the summation of e to the power e j by kbt, j goes from 0 to n. ye samajh gaye statement kya likha hai? Yes sir. Tumhari ei energy carry karne ki probability Boltzmann with ei ke proportional hai, तो तुम्हारी कोई और एनर्जी कैरी करने की प्रोबेबिलिटी उसके प्रोपोर्शनल होती. तो सारी अलग अलग जो पॉसिबल एनर्जीज तुम कैरी कर सकते थे, E0, E1, E2, E3, वो सब इन इनके प्रोपोर्शनल होती. तो सारे ही अगर सम कर दूंगा और उनसे डिवाइड कर दूंगा, तो अब ये तुम्हारा ट्रू प्रोबेबिलिटी बन गया. ये हमने इसको नॉर्मलाइज कर दिया. दिस प्रोसेस इज कॉल्ड नॉर्मलाइजेशन. ये तो डिस्क्रीट वर्जन हुआ नॉर्मलाइजेशन का, क्योंकि मैंने यहाँ पे अज्यूम किया कि तुम डिस्क्रीट वैल्यूज ऑफ एनर्जी रख सकते हो, विच आर सेपरेटेड फ्रॉम ईच अदर, लाइक इंटीजर वैल्यूज, नॉट नेसेसरली इंटीजर वैल्यूज बट डिस्क्रीट वैल्यूज. बट ऑब्वियसली अगर कंटिन्यूअस वैल्यूज रख सकते हो तुम, तो ये एक इंटीग्रल बन जाएगा. वो बाद में देख लेंगे, इतना रेलिवेंट नहीं है, बट मैंने डिस्क्रीट फॉर्म में लिख दिया. ठीक है, अभी समझ में आ गया सबको? क्लियर हो गया आई होप? हाँ सर. तो अब जो है आज हम खत्म करते हैं. नेक्स्ट टाइम से हम प्रॉब्लम्स करेंगे बेस्ड ऑन दिस, एंड देर इज अ लार्ज वैरायटी ऑफ प्रॉब्लम्स एंड अ लार्ज वैरायटी ऑफ सिचुएशंस वेयर दिस बोल्ट्ज़मैन फैक्टर कम्स इनटू द पिक्चर. वन ऑफ द प्रोमिनेंट, द मोस्ट, वन ऑफ द मोस्ट significant uses of the Boltzmann factor is in deriving the Maxwell-Boltzmann distribution. But that is one application of it. It is applied in many other contexts also, including the Maxwell-Boltzmann distribution. ठीक है, ये derivation जो है याद रखना जरूरी नहीं है. None of this is important in the sense of you need to remember any of it. All of this was for your understanding, starting from the idea of macro-microstates, then the observation that a system, a large enough system, will always overwhelmingly be later found in the macrostates, which has the most microstates. This is called the second law of thermodynamics in various forms. Then the idea of statistical temperature by starting with two systems in contact and achieving thermal equilibrium, where we finally come to the fact ki bhai koi property hai jo unki equalize ho jati hai, uska naam temperature rakh diya gaya ek tarike se. Aur fir humne usse usko modify karke system ko ek dusre context mein liya, jahan pe hum ek small simple system hai और बाकी सब मिला के एक रिजर्वॉयर है. ये ऐसा किया, ऐसा इसलिए किया क्योंकि ये सिचुएशन बहुत कॉमन सिचुएशंस में अकर करती है. वन ऑफ देम बीइंग वन पार्टिकल इन अ लार्ज कलेक्शन ऑफ पार्टिकल्स इन एन आइडियल गैस. ठीक है, और उससे हमें फाइनली मिला बोल्ट्ज़मैन फैक्टर. ठीक है, सो दैट्स द समरी ऑफ इट. ऑलराइट सर, आप एक बार प्रीवियस पेज बताओगे? हाँ.
Done. Okay. ठीक है, any other questions? चलो फिर all right, खत्म करते हैं आज के लिए. सर वो लास्ट कल मतलब लास्ट टाइम आपका जो प्रॉब्लम भेजा था, हाँ, उसका लास्ट क्वेश्चन क्या रहा? कौन सा वाला जो लास्ट लेक्चर में हम प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे थे? हाँ सर, उसके उसका लास्ट सब पार्ट बाकी था. ठीक है, नेक्स्ट टाइम याद दिला देना तो कर लेंगे उसको. ठीक है सर. मुझे याद तो नहीं आ रहा कि लास्ट सब पार्ट किस बारे में था. प्रॉब्लम ही एक्चुअली याद नहीं आ रहा है. मैकेनिक्स का प्रॉब्लम था ना वो? हाँ सर, मैकेनिक्स का. आर्गुमेंट था सर, वो कुछ उसका इक्वेशन ऑफ ट्रैजेक्टरी टाइप निकालना था. किस चीज का क्या था एक बार थोड़ा याद दिलाओ. सर स्पेसशिप था वो. अच्छा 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 अच्छा, हाँ, वो एलिस और बॉब जो एक्सपेरिमेंट कर रहे थे बार बार. हाँ सर, आई थिंक उसमें फिर ये लास्ट में क्या था, लास्ट कुछ पार्ट था जिसमें कोरियोलिस लगाना था. सर कुछ स्प्रिंग टाइप था और फिर उसको पार्टिकल रख के फिर उसका कुछ तो प्रोजेक्टर आई थिंक निकालना था. अच्छा अच्छा, हाँ, उसने हॉरिजॉन्टल रॉड पे वो स्प्रिंग से सस्पेंड करके उसके मोशन को ट्रैक कर लेते. ठीक है चलो, तो नेक्स्ट टाइम कर लेंगे उसको. राइट, आई थिंक उससे पहले तक के सारे पार्ट्स हो गए. सर एक डाउट था. हाँ बोलो. आपको भेजा है आपके लाइक ग्रुप पे भेजा? ग्रुप पे भेजा है क्या? ठीक है. नहीं ग्रुप पे तो कुछ नहीं है. व्हाट्सएप ग्रुप पे कह रहे हो? नहीं यार, ग्रुप पे तो मुझे तो कुछ नहीं आया अभी तक. ओलंपियाड वाले ग्रुप पे भेजा तुमने? आई कांट सी. सर भेजा. हाँ आया. ये एक ही है क्या? दोनों फोटो एक ही क्वेश्चन है क्या? अलग अलग. बॉम्ब ऑफ मास एम बी इज लोकेटेड एट सेंटर ऑफ सर्कल शेल ऑफ मास एम हैज टू डायमेट्रिकली ऑपोजिट ऑर्बिट्स बेंडिंग सॉलिड एंगल दिस वन इज द बॉम्ब एक्सप्लोड्स आइसोट्रोपिकली इनटू मेनी फ्रैगमेंट्स ड्यू टू मास एंड वेलोसिटी वी इक्वल्स टू सी इफ एम एस इक्वल्स टू एम बी. MS. तो हम लोग क्लास लीव पर. हाँ हाँ बिल्कुल. Into many fragments of equal mass and velocity. If this determine the final velocity of the shell in meter per second. अच्छा. Assume that the collisions between the are perfectly inelastic and ignore gravity. ठीक है. तो इसमें क्या डाउट है? सर इसमें लाइक पहले तो सॉलिड एंगल वन माइनस सॉलिड एंगल टू किया. बराबर. उससे फिर उसके बाद जो बचा हुआ था उसमें लाइक वो वाला जो है वो मतलब बेसिकली अगर पूरा बंद होता तो फिर मतलब सिमेट्री की वजह से कैंसिल हो जाते सब. लेकिन हाँ, पूरा बंद नहीं है तो जो एक्स्ट्रा पार्ट है वो मोमेंटम दे रहा है उसको. बराबर. तो वो उसके बाद उस पे लाइक थीटा एंगल लेके फिर डी थीटा लिया, फिर उसके बाद उसमें मोमेंटम का चेंज लिया और फिर इंटीग्रेट किया. वही करना है उसमें. हाँ, लेकिन तुम इसमें वो शॉर्टकट लगा लो ना. स्फेरिकल ऑब्जेक्ट पे जब अंदर से या बाहर से रेडियल डायरेक्शन में आइडेंटिकल फोर्स लग रही होती है, मतलब हर जगह पे प्रेशर लग रहा है और उसकी वैल्यू हर जगह सेम है और हर जगह वो नॉर्मल टू सरफेस लग रहा है, तो किसी भी सब पार्ट पे नेट फोर्स निकालने के लिए उस सब पार्ट का जो प्रोजेक्टेड एरिया है उससे डायरेक्टली वो प्रेशर को मल्टीप्लाई कर सकते हो. समझे क्या कह रहे हो? तो वो जो तुम्हारा सॉलिड एंगल माइनस सॉलिड एंगल बन के बनेगा एक पैच सर, जो रिंग होगा लेकिन बल्जिंग रिंग होगा. वो बल्जिंग रिंग को फ्लैट रिंग कर दो, मतलब प्रोजेक्ट कर दो उसको 2D में. बेसिकली मतलब लाइक वो जो पार्ट रहेगा उसका लाइक एक कंपोनेंट ले लो एरिया. हाँ बराबर. और डायरेक्टली फिर तुम इस प्रेशर की वैल्यू को उससे मल्टीप्लाई कर सकते हो. द ओनली थिंग इज कि ये प्रेशर की वैल्यू कितनी है. सो दैट्स लिटरली द फोर्स पर यूनिट एरिया. तो अब तुम देखो कि भाई एक पार्टिकल कितना मास का है और कितना मोमेंटम वहां पे डिस्ट्रॉय हो रहा है, तो वो पर यूनिट एरिया से वो प्रेशर मिलेगा, वो इनटू प्रोजेक्टेड एरिया ऑफ द रिंग से मल्टीप्लाई करके फोर्स मिल जाएगा. सर तो उसमें मेनी पार्टिकल्स लिखा हुआ है, लाइक 10 लीटर पर परमेंट का पीएन कैंसिल हो जाएगा इनमें से. हां पूरे पे डिवाइड कर दो ना उसको. हां ठीक है. तो उससे पर यूनिट एरिया आ जाएगा तुम्हारे पास. हां
पर यूनिट एरिया आ जाएगा, देन उसके बाद प्रोजेक्टेड एरिया से, हाँ प्रोजेक्टेड एरिया से मल्टीप्लाई कर दो. और क्योंकि ये परपेचुअल प्रेशर नहीं है, मतलब ये कॉन्स्टेंटली अप्लाइंग प्रेशर नहीं है, रादर एक इम्पल्सिव हिट है, तो बेसिकली उस प्रोजेक्टेड एरिया में जितना मोमेंटम चला गया उतना टोटल मोमेंटम तुम्हारे इस ऑब्जेक्ट को मिल गया होगा. नहीं, आई डोंट थिंक वो लेना होगा, क्योंकि आई सपोज कि पूरा अच्छा नहीं लेना पड़ेगा ना, क्योंकि बाकी जगह तो जाके चिपक ही जाएगा. तो जो मिस हो गया मास वो प्रोबेबली इग्नोर करना रहेगा, आई थिंक सो, है ना. आई एम नॉट श्योर एग्जैक्टली कितना एक्यूरेट आंसर चाहिए इनको. जो खोपचे में से निकल गया मास वो माइनस करके बाकी मास इसमें ऐड करके और मोमेंटम इक्वल टू मोमेंटम कर दो, टेक्निकली तो आ जाना चाहिए मुझे लगता है. ठीक है, ठीक है, ऑल राइट, थैंक्स, ओके, चलो फिर मैं खत्म करता हूँ.